ओके जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आई होप स्लाइड्स आर विजिबल एंड यू कैन हियर मी एज वेल। देयर इज नो इशू। फाइन। सो इन द लास्ट क्लास वी स्टार्टेड ऑफ विद सम ऑफ द कॉन्सेप्ट्स व्हिच आर रिलेटेड टू द स्टैट्स, राइट? एंड वी अप्लाइड देम टू द वेरियस एप्लीकेशंस व्हिच आर रिलेटेड टू कम्युनिकेशन एज वेल एज अदर इंजीनियरिंग एप्लीकेशंस। सो वी सॉ हाउ टू इनफैक्ट प्लॉट आवर dense distribution function with the help of frequency distribution going from the histograms and later on some of the concepts which were related to those things. So if I just give a brief glimpse or a faster review of the previous lecture, so in fact we started off from somewhere. We did some of the basic probability stuffs, and then we went on to see how to differentiate between the arranged data and unarranged data. What could be their applications? We also called them ungrouped and grouped data. We did an example in which we arranged or grouped and ungrouped data, and then we computed various things with the help of frequency charts, and then we draw number of graphs which were the bar diagrams, then the freehand curves, we call them various polygons, ogives, less than ogive, greater than ogive, and then we once we were drawing the freehand curves, तो हमने कहा था कि जी these curves are in fact the PDFs of a particular distribution of a particular data once it is tabulated and grouped, how it would be showing its distribution along a particular range. उसमें फिर हमने मुख्तलिफ टाइप्स भी देखी थी कि how we could say कि it's a normal curve, how could be a there would be a skewed curve, what could be the mathematical basis for such things. So all these things were done, and the last thing we were doing some of the mathematics, some of the mathematical formulae, like once we are having those group data, how can we compute the mean deviation, standard deviation, variance, how could we divide the data into its samples to compute the similar things, why we do that, and the last thing which we did was the Chebyshev theorem, in which we determined how our data is distributed about a mean once the standard deviations are known. So this was the last thing. And then we started off some of the other terminologies which are related to the plotted curves, जो कि हमने यहाँ पे plot किए थे, like अगर ये हमारे पास एक if we have a for example if we have this distribution from here to here, say this is my lowest value to the highest value, and here comes the frequency of data or percentage frequency of data, whatever we declare. In fact, once we draw the bars, we determine the class marks, and then we drew this freehand curve. So this, say this is a normal curve. So now there could be a mean, there could be a median, there could be, it could be divided into quartiles, it could be divided into deciles, it could be divided into percentiles. आपने देखा होगा जब आप एनटीएस का टेस्ट देते हैं तो आप आपके बेशक 60 नंबर भी हो, लेकिन आप 99 परसेंटाइल पे हो सकते हैं, होता है ना ऐसा कि आपके नंबर कम होते हैं, बट स्टिल यू आर इनटू द हायर स्लॉट्स। इट मींस इसका मतलब ये होता है कि आप जो उस साल या उस एग्जाम में लोगों ने अपियर हुए से वहां पे हाईएस्ट मार्क्स की अगर 60 थे और आपकी फ्रिक्वेंसी इस रेंज में लाई कर रही है, तो यू वुड बी इन द हाईएस्ट परसेंटाइल। सो इनफैक्ट क्वार्टाइल जो है वो इस पूरी फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन को जब आप चार हिस्सों में तोड़ देते हैं, इक्वल चार हिस्सों में,
right? So this is, each section is called a quartile, right? I could call it, okay, this is my Q1, this is my Q2, this is my Q3, and this one is my Q4. In the similar way, I can divide the entire distribution. Now remember, okay, is basically is distribution ke andar kya cheez, iske andar data, iske andar aapke tally marks hai, iske andar aapke logon ki frequency hai, repetitions hai. Now that repetition could be anything. It could be like हमने क्वेश्चन जो सिंपल करने के लिए किया था कि क्लास की एक मार्क्स की डिस्ट्रीब्यूशन चेक की, बट इट कुड बी आर नॉइज डाटा एज वेल, इट कुड बी एनी एप्लीकेशन रिलेटेड टू द डाटा वेयर वी नीड टू अरेंज दैट डाटा इन टू सम ग्रुप्ड फॉर्म और सम रेगुलर फॉर्म. सो हमने इसको क्वार्टाइल्स में ब्रेक कर सकते हैं, इसको हम डिसाइल्स में ब्रेक कर सकते हैं. डिसाइल्स के केस में इसमें फर्दर डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएंगी या फर्दर लाइन्स ड्रॉ हो जाएंगी, और हर एक लाइन को या हर एक पर्टिकुलर distribution ko we would call as one decile. It would be D1, then the other one would be D2. Ultimately, we can move till D10. So there are 10 different portions of the same curve. They would be deciles. In the similar way, we can divide into percentiles. Percentile is to divide this entire data into 100 equal portions, right? And then those 100 equal portions, each one of them would have some of the frequency. So the generally the rule which is followed in this that your quartile, if you divide them as per the rules, then your mean would be equivalent to the whatever the value of Q2 would be equivalent to whatever the value of decile 5, whatever the value is P50 or percentile number 50. ये सारी की सारी lines जो है वो एक जगह पे generally जो है वो cross हो रही होंगी. अगर ये normal distribution है तो ये आपके 50% डाटा को एक साइड पे फेंकेगी और 50% डाटा को दूसरी साइड पे. यानी अगर आपकी फ्रीक्वेंसी 30 थी तो इसमें 15 लोग एक तरफ होंगे और 15 लोग एक तरफ होंगे, राइट? सो दैट वुड बी हाउ दिस डाटा वुड बी डिस्ट्रीब्यूटेड इन अ नॉर्मल कर्व. ये मैं ये कहना चाह रहा हूं कि देखो जब आप हम जब एक लाइन को प्लॉट करते हैं या डाटा को हम प्लॉट करते हैं, Let me add a slide here. If we, for example, having a frequency curve, right? This is the curve, say, and say these were the axes on which it is plotted. So, मेरे पास जब मैं इसका मीन लेता हूं, अगर ये नॉर्मल कर्व है तो वो एक सेंट्रल लाइन है, राइट? दिस इज द मीन. इन द सिमिलर वे जब मैं इसको तोड़ूंगा मीन की जगह डिसाइल्स में, तो पहला आएगा, दूसरा आएगा, तीसरा आएगा, चौथा आएगा, पांचवा या D5 इसके ऊपर से गुजरेगा. जब इसको मैं 100 हिस्सों में तोड़ूंगा तो P1, P2, P3 से गुजरते गुजरते इधर P50 पे आके ब्रेकअप होगा ये, राइट? सो एक नॉर्मल कर्व के अंदर ये सारे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, राइट? दैट इज द पॉइंट. सो वो ये लिखा हुआ है. ओके, देन वी वेंट ऑन टू सम ऑफ द टर्मिनोलॉजीज लाइक मीडियन, मोड. ये क्या चीजें होती है? इसी डाटा डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर हम इन चीजों को भी निकाल सकते हैं. मीडियन इनफैक्ट इज द कैन बी कंप्यूटेड फॉर टू डिफरेंट सिचुएशंस. एंड मीडियन बेसिकली ये होता है कि वो अगर आपका डाटा पॉइंट्स जो है वो ऑड है तो दैट वुड बी द पॉइंट. लाइक अगर आपके 5 नंबर्स हैं तो उसका जो मीडियन है वो तीसरा नंबर होगा अगर उसको आप एक एक असेंडिंग ऑर्डर में डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख दें, राइट? एंड देन वी कैन बी कंप्यूटेड विद द हेल्प ऑफ दिस एक्सप्रेशन इन विच यू टेक द एन इज योर टोटल नंबर ऑफ पॉइंट्स. सो एक्स ऑफ एन अगर 5 पॉइंट्स है तो इट वुड बी एन प्लस 1, इट मीन्स 5 प्लस 1 6 बाय 2, यानी एक्स नंबर 3 थर्ड नंबर जो है दैट वुड बी योर मीन विद योर मीडियन. सॉरी, देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन मीन एंड मीडियन, राइट? सो दिस इज द मीडियन. और अगर आपके इवन नंबर्स हैं तो उस केस के अंदर दिस एक्सप्रेशन कैन बी यूज्ड अगेन. अगर 5 आपके इन केस 6 नंबर्स हैं तो इट वुड बी 6 बाय 2 एक्स नंबर 3, और यहाँ पे 6 बाय 2 प्लस 1 इट मीन्स फोर्थ डिजिट. सो 3 और 4 को ऐड करके आप 2 से डिवाइड करेंगे तो जो नंबर आपको मिलेगा दैट वुड बी योर मीडियन फॉर द इवन नंबर्स, राइट? ऑड में जो सेंट्रल नंबर है, ऑड में जो सेंट्रल नंबर है दैट वुड बी द नंबर, राइट? लाइक आई
required, I can take on with examples as well, like say let me change the color. Say for example, we have a an ungrouped data in which we have all these numbers, right? So we need to arrange them, right? So say if I arrange them in the ascending order, it would be, this would be the new order, 2, 3, 5, that would be 6, 9, 10, 100. ठीक है जी. So now if this is, if I just observe this data, I can, if I'm told, okay, find out the median of this data, then I know that it's median because the numbers are odd numbers. They are total 7 numbers. So my median for this data would be, as per this expression written here, it would be 7 plus 1 by 2. This 2 is with the numbers. So it would be x of 8 by 2, which would be x of 4. So ye aapke pehle 3 hai aur ye chautha wala hai. So that would be the median of this data, right? Whereas on the other hand, if I have if don't have this sort of even odd number of data points, I have the even number of data points, like I have 2, 3, 5, 6, 9, 10, maybe 91 and 100. So now there are how many numbers? 8 numbers. So in this scenario, once I go for the median, I have to apply this expression, which would be 1 by 2. This would be x of 4 plus x of 5. So now in this case, it would be, this would be 4, this would be 5, so it would be 9 plus 10 divided by 2, which would be equivalent to whatever the value is, 9.5. So that would be your value. ठीक है? नहीं, राउंड ऑफ नहीं करेंगे, इट वुड बी दी मीडियन, मीडियन होगा, यही मीडियन होगा आपका, इस डाटा का मीडियन 9.5 होगा. ठीक है? तो अगर इसमें आप देखें, इवन इफ द लास्ट टर्म इज, इसका क्या नुकसान है, इवन ये टर्म अगर 1000 भी है तब भी मीडियन 9.5 ही है. ठीक है? सो दिस मीडियन वुड बी अ नंबर जो कि आपके डाटा पॉइंट्स को डिवाइड करता है इक्वल पोर्शन में दूसरी तरफ. ठीक है? और अगर आपकी नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन हो तो मीन और मीडियन बराबर हो जाते हैं. ठीक है? एक ही जगह पर आ जाते हैं जब आप ड्रॉ करते हो. सो नाउ दिस इज द केस ऑफ द, नाउ कमिंग ऑन टू अनदर थिंग व्हिच इज कॉल्ड द मोड. इमरान, मोड क्या होता है? अगर डाटा पॉइंट्स गिवन हो, व्हाट वुड बी द मोड? वो तो मीडियन होगा, वो तो मीडियन होगा, सॉरी वो मीन होगा, उसको मीन कहेंगे. मीन ये होता है कि आपके सारे नंबर है ना, ये सारे के सारे नंबर है, आप इसका मीन निकालना चाहें तो यू ऐड देम टुगेदर डिवाइड बाय 2, दैट वुड बी मीन. मीडियन इज यू टेक द सेंट्रल नंबर. मोड इज यू चेक एंड सी एंड फाइंड आउट व्हिच नंबर इज कमिंग द मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स, द फ्रीक्वेंसी इज मैक्सिमम. सो फॉर दैट मैटर, सी इफ आई सी फॉर एग्जांपल, इफ आई हैव अ लिस्ट ऑफ नंबर व्हिच इज 9, 3, 8, 5 and 3, इफ आई आस्क यू व्हाट इज द मोड इन दिस सीरीज ऑफ नंबर, देन द मोड इज 3. That mode is 3 because it is coming, the frequency of number 3 is more than any other number. On the similar way, if I have a data in which, for example, I have 9, 4, 5, 4, 6, 5 and 10. Now if you observe here, then there are two numbers which are appearing twice. So here the mode would be both numbers. So I can, once I have asked what is the mode, that would be 4 and 5 both, right? और अगर इसी तरीके से ये जो ये वाला डाटा था, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, इसमें पूछा जाए कि व्हाट इज द मोड, 2, 3, 5, 6, 9, 10, 100, सो हियर देयर इज नो मोड बिकॉज नो नंबर इज अकरिंग मोर देन वंस, सो देयर इज नो मोड. सो मोड शुड बी एटलीस्ट मोर देन वंस. सो अगर मैं आपसे एक जनरल एग्जाम्पल पूछूं, एप्लीकेशन हम इस तरह देखें जी, कि हमारे पास एक जनरल हाइट डाटा है, या हमारे कंट्री की अगर मैं कहूँ कि जी व्हाट इज द मॉडल हाइट इन आवर कंट्री, so I can safely say के generally 5 feet 10 inches is the modal height because maximum population will be at this height in Pakistan. In the similar way, what would be the modal shoe number? So that would be number 8. Most of the people, they will be wearing number 8 shoes. So modal is something which appears the maximum time in a particular data. So that is the mode value, right?
अच्छा ये तो हमारे पास इनफैक्ट ये अनअरेंज डाटा, अनग्रुप डाटा उसकी निकालने के तरीके हैं। फॉर द ग्रुप डाटा, वंस वी गो फॉर द ग्रुप डाटा लाइक द वंस व्हिच वी ऑलरेडी डिड, कि इस तरह से हमने एक डिस्ट्रीब्यूशन बना ली है, उसके अंदर हमारे पास क्लास लिमिट्स है, फ्रीक्वेंसीज है, क्लास बाउंड्रीज है, और नाउ वी आर आस्क्ड के व्हाट वुड बी द मॉडल वैल्यू, व्हाट वुड बी द मॉडल फ्रीक्वेंसी से इन दिस केस, बिकॉज दिस इज अपीयरिंग। सो हियर फॉर दिस मैटर we need to apply a formula. We already saw this, that whenever we are going for the group data, we apply the expressions to compute those values. So in this case, once we go for those things, so my that value would be as shown over here. It's written here, that would be m naught. This is the expression. Right, so this expression has to be computed, and the explanation is here. For the group data, this L is the lower class boundary, right? We'll apply this onto the data on the next slide. D1 is the difference between modal frequency and proceeding frequency, right? D2 is the difference between modal frequency and succeeding frequency, means uske उससे पिछली वाली फ्रीक्वेंसी की और अगली वाली फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस है। सी इज द क्लास लेंथ और साइज, राइट? सो इफ आई गो बैक, आई गो हियर, सो द मैक्सिमम द मॉडल फ्रीक्वेंसी इन दिस केस इज द हाईएस्ट नंबर ऑफ एज द डेफिनेशन इज द हाईएस्ट नंबर इज द मॉडल फ्रीक्वेंसी, राइट? बट वी नीड टू फाइंड आउट द मॉडल वैल्यू ऑफ द डाटा, नॉट द फ्रीक्वेंसी। हमें तो डाटा पॉइंट हमने डिफाइन किए हुए उनकी वैल्यूज, उसमें से मॉडल को निकालना होता है या मोड को निकालना होता है। तो एम नॉट हैज टू बी कंप्यूटेड आउट ऑफ द अवेलेबल डाटा। डाटा क्या था? वो था ना, 2 था कहीं, 3 था। वो डाटा पॉइंट इफ इफ आई गो बैक एंड शो यू द डाटा पॉइंट जो हमने यहाँ पे एक जगह लिखे थे, जिनको हम लेके हम शुरू में चलते रहे, दिस वन राइट, दीज आर द डाटा पॉइंट। तो इसमें से हमने मोड निकालना है, वॉट वुड बी द मोड जब इसको ग्रुप कर दिया जाए, राइट? अगर जब तक ये अनग्रुप्ड है तो मैंने देखना है कि कौन सा नंबर मैक्सिमम टाइम पे आ रहा है, ठीक है? बट लेकिन जब ग्रुप कर दिया, अनग्रुप नहीं है, तो उस केस के अंदर हमारे पास हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी के अगेंस्ट मोड वैल्यू निकलेगी। और अगर मैं अब चला जाऊं वापस इस डाटा के ऊपर, हियर सो दिस इज द मॉडल फ्रीक्वेंसी एंड द मोड वैल्यू वुड बी डिटरमिंड अगेंस्ट दिस फ्रीक्वेंसी। सो इफ आई जस्ट write down again my expression for the mode, that would be, if you remember, it was L plus D1 by D1 plus D2 into C, right? So my L is, agar if I see the definitions, lower boundary. So modal frequency ke lower boundary kya hai? 9.5, theek hai? 9.5 plus डिफरेंस बिटवीन दी मॉडल फ्रीक्वेंसी एंड दी प्रीसीडिंग और सक्सीडिंग। तो प्रीसीडिंग इज व्हाट? 4, सो दैट वुड बी 6, 6 प्लस दिस एंड दी सक्सीडिंग फ्रीक्वेंसी 8, 6 माइनस 10 माइनस 2 8 हो जाएगा ना, ठीक है? एंड देन दी क्लास साइज, सो क्लास साइज इज दिस डिफरेंस जो इनके दरमियान है, 14.5 माइनस 9.5 क्लास साइज होता है, क्लास लेंथ और साइज है ना, ठीक है? और डेफिनेशन हमने पीछे देखी थी कि दैट इज इनफैक्ट ये देखें, क्लास बाउंड्रीज की डेफिनेशन है, क्लास इंटरवल की डेफिनेशन है, यहाँ पे डेफिनेशन नहीं, बट क्लास साइज इज दी लेट मी गो बैक टू दी वैल्यूज हियर। से इसको हम रखते हैं फॉर एग्जांपल एट द मोमेंट एक्स, लेट्स फाइंड आउट कि क्या वैल्यूज क्यों। आई नो फ्रॉम माय वर्किंग दैट दिस एम नॉट वैल्यू इज 11.64। Do you have a calculator with you? If I have this value, this is 9.5, so it would be subtracted from here. 6 by 8 plus 6 is 14 into x, sahi hai?
इसको सब्ट्रैक्ट कीजिए जरा और फिर 14 से मल्टीप्लाई करके 6 से डिवाइड करें, क्या आंसर आता है? डू यू हैव समथिंग? मैंने कहा था कि D1 इज द डिफरेंस, ये दोनों डिफरेंसेस हैं मॉडल फ्रीक्वेंसी से, एक पिछली वाली फ्रीक्वेंसी का और एक अगली वाली फ्रीक्वेंसी का। तो D1 इज 10 का प्रीसीडिंग से, 10 का 4 से डिफरेंस है मॉडल फ्रीक्वेंसी का पिछली वाली से, और D2 जो है मॉडल का अगली वाली से। तो 10 माइनस 4 इज 6, 10 माइनस 2 इज 8। सिक्स लिखा है D1 6 लिखा है ना, D1 6 है, फिर D2 8 है। एक्सप्रेशन में वैल्यूज प्लग इन, हाँ 5, तो 5 किधर है ये देखें, इनमें जो डिफरेंस है वो 5 है। ठीक है, तो एक आपके पास जो क्लास या जो आपकी बार की लेंथ है वो 5 है। सो दिस हैज टू बी, दिस सी हैज टू बी द वन क्लास साइज मीन्स वन इंटरवल, तो इट हैज टू बी 5। सो अकॉर्डिंगली दिस मॉडल वैल्यू कैन बी कंप्यूटेड, सो दैट इज 11.64 फॉर द ग्रुप डाटा, राइट? So in this way we can find out number of useful parameters related to a frequency distribution which has evolved from the available data, right? And we'll see shortly that these things would be used once we model any stochastic system, and I'll give you an example of noise distribution for this matter. So now based on experiments there are some other relationships like which I can give you all. Like this modal value M naught, in fact is, अगर आप इसको निकालना चाहते हैं for the group data, you can find out with the help of median, 3 times median value minus 2 times x bar means the mean value, right? So if you apply this expression, this would again be equal to 11.64 jo ki humne shortly kiya hai, right? We know my x bar for the if you remember the expressions which I wrote earlier, this x bar or mean for the group data is summation f times xi ya fi times xi divided by summation f, all the respective frequencies multiplied by the respective class mark, sum them together and then divide by the total frequency, that would be the mean of group data. So ye x bar nikal sakta hai. In the similar way the median has been computed jo ki hum pehle dekhte hue aaye hain ki kis tarah se median nikalte hain, ki humne data ko aadha aadha rakhna hota hai dono taraf, so that value can be computed and then once we apply it here the model value would be the same as computed with the help of this expression jo humne thodi der pehle likhi thi, that was l plus d1 by D1 plus D2 into class size C. ये same होंगे दोनों के दोनों. With it is based on experiments कि this expression fulfill both the requirements, right? And this works fine for the symmetrical distribution especially. Symmetrical means exactly जो आपके पास जो normal curve होता है जिसको आप कहते हैं कि bell shaped curve होता है, that would satisfy this requirement. थ्री टाइम्स वट एवर मीडियन वैल्यू हैज कम आउट, आप उसको 3 से मल्टीप्लाई करेंगे और सब्ट्रैक्ट कर देंगे 2 टाइम्स एक्स बार विच इज द मीन वैल्यू. मीडियन और मीन में फर्क है, राइट? मीडियन इज एंटायर डाटा प्लेस्ड एंड गेट द सेंट्रल वैल्यू. मीन इज जो कि या तो इस तरीके से निकलता है, या अगर आपका अनग्रुप डाटा हो तो उसमें हमने सिंपल समेशन ऑफ एक्स आई डिवाइडेड बाय टोटल डाटा, हमने उसमें टोटल नंबर को ऐड करके डिवाइड किया था. ये दोनों एक्सप्रेशन मैंने आपको लास्ट क्लास में बताई थी, हमने की भी थी. एंड मैंने आपसे भी कहा था कि इस एग्जाम्पल को आप घर पे भी कीजिएगा ताकि आपका आपके जो अगर कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं तो वो क्लियर हो जाए, राइट? सो दिस इज ओके. बिफोर वी मूव ऑन टू द स्टोकेस्टिक प्रोसेसेस, अनदर थिंग व्हिच आई वुड लाइक टू एम्फेसाइज ओवर हियर इज दैट वी कैन गो एंड कंप्यूट वेरियस, इनफैक्ट बिफोर आई गो ऑन टू द ब्रदर लेट मी डू फर्स्ट दीस थिंग्स व्हिच इज let me insert a slide here. Slide.
I just copied the template from some place, so every slide is showing the signal and system. Should not be auto recovery, white saving auto recovery. Properties, options, save. Requirement of auto recovery. Okay, fair. I hope now the things which I told just you, it's all clear. कोई इसमें शक शुबा doubt नहीं है. Okay. So let me do some of the math or some of the expressions for the statistical moment. It's all visible, I think. So statistical moments क्या एक concept है, which is important. Statistical moments. Moments, as the name says, there is some turning effect sort of thing. You are trying to see the data from a perspective of a central point, right? आप ये देखते हैं कि ये आपके पास अगर एक central point है, mean है, तो किस तरह से data इसके about distributed है? अब ये mean अगर zero पे है, तो फिर data कैसे distributed है? अगर mean की value कुछ और x bar है, तो कैसे distributed है? So उस काम के लिए mathematics में एक term use होती है, हम कहते हैं statistical moments, and we generally represent it with this. This is the general expression, and I'll tell you why it is. So this is called the kth central moment about point C. Kth central moment about point C. This K is the, we call it kth central moment. कोई भी पॉइंट मैं बता दूं ना, अभी देखिए ये सी पॉइंट, अगर इसमें देखें, हम थोड़ी देर पहले हमने एक्सप्रेशन देखी थी मीन की, मीन वाज जस्ट समेशन एफ एक्स बाय समेशन एफ, राइट? ये मीन की डेफिनेशन थी, इसको हम एक्स बार कह रहे थे, राइट? सो अब आपके पास जो वेरियस डाटा पॉइंट्स हैं, अब एक्स बार तो एक पॉइंट आ जाएगा ना, लेकिन एक्स तो इधर भी है, यहाँ पे कुछ होगा, इधर भी कुछ होगा, इधर भी, इधर भी, बाकी जो एक्साइज है वो तो डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है? अब हर पॉइंट को आप देखना चाह रहे हैं विद द रेफरेंस ऑफ सम ऑफ द पॉइंट से. अगर ये मीन जीरो पे था, तो ये अगर ये जो पॉइंट है, अगर मैं इसको इस तरह से लिखना चाहूँ कि इसको आई कैन जस्ट मॉडिफाई, कैन से इट के जी, या उसका हम थोड़ा सा नाम चेंज कर देते हैं कि म्यू के डैश वुड बी इक्वल टू एम के ऑफ जीरो. इट मीन्स यू आर चेकिंग द इफेक्ट अबाउट अ सेंट्रल पॉइंट विच इज जीरो. यहाँ पे जो बात हो रही थी kth मोमेंट, kth central moment about point C. So in all the data is being checked against that point C, and the power of k is here. It is defined like this, right? It is a mathematical, yeah, universal explanation of central moment about point C. आप पूरे डाटा को किसी भी एक पॉइंट के अबाउट देखना चाहते हैं कि उस पॉइंट के इर्द गिर्द कैसे फैला हुआ है, तो इस तरीके से देखेंगे. वो पॉइंट C है. अब वो C x बार भी हो सकता है, C जीरो भी हो सकता है. लाइक अगर ये जीरो है C, तो ये थोड़ा सा मॉडिफाई हो जाएगी एक्सप्रेशन, ये इस तरह से हो जाएगी समेशन एफ ऑफ एक्स के बाय समेशन एफ. ये सी जीरो हो गया तो के एक्स पे आ जाएगा, ठीक है? इन द सिमिलर वे आई कैन डिफाइन द म्यू ऑफ के, व्हिच इज इन फैक्ट, अगर मैं इसी केथ ऑर्डर को अबाउट जीरो की जगह मीन के अबाउट निकालना चाहूँ, तो इट इज डिफाइंड लाइक दिस. इट वुड बी समेशन ऑफ एफ एक्स माइनस एक्स बार होल पावर के बाय समेशन एफ, राइट? So now I'm checking the moment about mean. Here I'm checking the moment about origin. Here I'm checking the moment of each point, each data point. This x is individual data point. I can call it x of y as well. ठीक है? ये individual data point है जो आपके data के अंदर है. K is the order, which could, it could be first order, it could be second order, it could be third order. Right, so we know another thing which we can find out from here. Okay, the first, if I go and find out the, ये जो हमारे पास dash की terminology है, this is used for the kth order about origins, right? And simple जो dash के बगैर की terminology mu of k, that is the moments about the mean. So अगर मैं first moment about origin लेना चाहूँ from this, which would be mu one of dash, first moment about origin,
So, by the definition, this mu 1 dash would be equivalent to summation f x by summation f, which is the mean. Right? Is it fine? So, mu 1 dash is equivalent to x bar. और अगर मैं म्यू टू डैश यानी सेकेंड मोमेंट अबाउट ओरिजिन निकालना चाहूं तो दैट वुड बी समेशन ऑफ एफ एक्स स्क्वायर बाय समेशन ऑफ एफ, इसके बराबर होगा, राइट? ओके, आई नाउ गो, आई मूव टुवर्ड्स द मोमेंट अबाउट मीन इंस्टेड ऑफ मोमेंट अबाउट ओरिजिन. तो अगर इसको मैं सिंप्लीफाई करूं, इसका पहला मोमेंट, इसका सेकेंड मोमेंट लिखना चाहूं तो इफ यू जस्ट रिमेंबर दिस expression, I go and enter another slide here. Next way there comes a slide, but I would like to. Okay, so now if I say, okay, gee, I am going to find out the mu of 1, which is the first central moment about mean. Aise hi hai. First central moment about mean. So my expression says it will be summation of x, x bar divided by summation of f, mu 1. Achha ji, ab agar isko hum dekhna chahenge, gee, ye mu 1 bar jo hai, ye iske barabar hai. The similar way, if I go and find out the mu of 2, so mu of 2 would be summation of f x minus x bar whole square divided by summation of f. ऐसा ही है. ओके, सो नाउ एक चीज इधर एक और है, इसको फर्दर भी सिंप्लीफाई किया जा सकता है. इस चीज को आई कैन राइट इट डाउन दैट दिस समेशन f विल गो इनसाइड, क्योंकि ये लीनियर ऑपरेटर है. दैट वुड बी समेशन ऑफ f summation of fx minus summation of f x bar divided by summation of f. Okay, so now what next? I can keep this delta of f with both of the expressions. It would be summation fx by summation f and minus summation of fx bar by summation of f. कह सकता हूँ ये चीज किसके बराबर है? x bar के बराबर है. और यहाँ पे delta of summation of f summation of cancel हो जाएंगे, तो you are left with x bar again, so the answer is zero. So the point to note down here is that the first central moment about mean is always zero, right? Whereas we can simplify this one as well, जो second expression है, इसको हम लिख सकते हैं कि it would be summation of f, और इसको खोल सकते हैं x square माइनस टू एक्स एक्स बार प्लस एक्स बार स्क्वेयर डिवाइडेड बाय समेशन ऑफ एफ. ऐसे ही अब इसको हम फर्दर तोड़ के अंदर हर एक के अंदर ले जा सकते हैं. समेशन ऑफ एफ ऑफ एक्स स्क्वेयर बाय समेशन एफ माइनस टू एक्स बार समेशन ऑफ एफ एक्स डिवाइडेड बाय समेशन ऑफ एफ प्लस समेशन ऑफ एफ एक्स एक्स बार स्क्वायर डिवाइड बाय समेशन ऑफ एफ. ठीक है, सो नाउ अगर इसको हम फर्दर सिंप्लीफाई करें, सो दिस थिंग, अभी थोड़ी देर पहले हमने ये समेशन एफ एफ एक्स स्क्वायर और समेशन ऑफ एफ को कुछ लिखा था. ये जो चीज है एक्स बार है ना, दिस डेफिनेशन एक्स बार, ये जो मैं ये इन दोनों को सिंपलीफाई किया ना मैंने, ये जो चीज है दिस इज एक्स बार, समेशन एफ एक्स बाय समेशन एफ इज एक्स बार. ये हम ऊपर देखा, ये देखें, ये यहाँ पे है, दिस इज एज पर डेफिनेशन एक्स बार मीन है. तो यहाँ पे दोनों कैंसिल हो गया. अब ये एक्स बार बेसिकली जो है ये एक फिक्स वैल्यू है ना, तो दिस एक्स बार कैन बी टेकन आउट ऑफ दिस एक्सप्रेशन. सिर्फ डेल ऑफ एफ जमा हो जाएंगे, क्योंकि एक्स बार हर एक के साथ अगर से मैं लिखूं जी के टू टाइम्स थ्री प्लस फिर थ्री टाइम्स थ्री
फिर प्लस 4 टाइम्स 3, तो 3 कॉमन लेके बाहर ले लें आप, सिंपल 2 प्लस 3 प्लस 4 कर लें तो वो दोनों कैंसिल हो जाते हैं ना, तो बात ही खत्म हो गई, क्योंकि एक्स बार तो फिक्स है, 3 आएगा तो 3 रहेगा थ्रू आउट, सो दे बोथ वुड गेट कैंसिल्ड एंड वी विल बी हैविंग द मीन सेंट्रल मोमेंट अबाउट मीन टू बी 0, राइट? सो दिस इज द सेकंड. अच्छा अब ये जो चीज है यहाँ पे लिखी हुई है, इफ यू रिमेम्बर फ्रॉम योर प्रीवियस नॉलेज, सो दिस इज नथिंग बट द वेरियंस, हम इसको करते हुए आए, दिस इज सिग्मा स्क्वायर, ये इसके बराबर है. तो स्पेस स्क्वायर को अगर मैं इधर लेके चलूं, अब ये वाली जो वैल्यू मैंने थोड़ी देर पहले देखी है, दिस वेरियंस कैन बी रिटन एज इफ आई जस्ट राइट डाउन एंड यू जस्ट कंफर्म टू मी कि आई एम राइटिंग राइट राइट नॉट, दिस इज म्यू टू डैश, इन फैक्ट दिस इज द सेकंड मोमेंट अबाउट ओरिजिन, दिस इज सेकंड मोमेंट अबाउट ओरिजिन, इसको हम म्यू टू डैश लिखते हुए आए. एंड माइनस ये दोनों अब सिंप्लीफाई करें अगर हम, तो दैट वुड बिकम म्यू वन डैश होल स्क्वायर. Can somebody do it for me? Okay, how? I've written this expression over here and I'm simplifying it to be this thing. If you just do it on your notes, how would it possible that this thing would be now simplified to only one thing, which is the first moment about origin. How? माइनस 2x बार स्क्वायर हो जाएगा ये, बिल्कुल ये x बार स्क्वायर आ जाएगा, राइट? क्योंकि तो ये माइनस x बार स्क्वायर आ जाएगा, और बेसिकली ये म्यू मीन का स्क्वायर और मीन का स्क्वायर ये म्यू वन डैश ही. ऊपर अगर आप देखें, हम थोड़ी देर पहले किया था कि जी ये म्यू वन डैश जो है ये x बार है, राइट? सो इन दिस वे दी. अच्छा पॉइंट टू नोट हेयर, ये क्यों बताया मैंने, बताने का मकसद ये है कि डिफरेंट मोमेंट्स जो है वो एक दूसरे के टर्म्स में लिखे जा सकते हैं टू सिंपलीफाई. लाइक हेयर द वेरियंस इन फैक्ट इज द इज डिफाइंड एज और कैन बी रिटन एज द डिफरेंस बिटवीन टू मोमेंट्स, सेकंड सेंट्रल मोमेंट अबाउट ओरिजिन एंड फर्स्ट मोमेंट अबाउट ओरिजिन, इनके डिफरेंस के टर्म्स में आप वेरियंस को लिख सकते हैं. डाटा की वेरियंस कैन बी रिटन लाइक दिस. Now let me just further give you another example so that this topic is complete and we move forward. That moment of any order about any point can be expressed in terms of moment about any other point. I repeat, moment of any order about any point can be expressed in terms of moment about any other point as per your requirement. Okay, like see an example. Say if I write down, okay, जी, my M37, I ask you, M37 is what? M37 क्या है? As per the definition, this is the third order moment about 0.7. कोई 0.7 है, आप उसके about जो है, अपने data की distribution देखना चाह रहे हैं, right? So, as per the definition, this is summation of F, X minus 7 whole power 3 divided by summation of F. This is how it is defined. And if I ask you, okay, जी, what you do? You express this data in terms of moment about 0.5 instead of 7. आपके पास ये चीज़ है, आप इसको convert करें into moment about 0.5. So I can write down this x minus 7 as x minus 5 minus 2. I can break this point 7 into these two things, right? And if I just replace it here, मैं करता हूँ जी कि M37 को मैंने कहा कि now this is summation of f x minus 5. इसको मैंने एक जगह कर लिया. And minus 2 अलग कर लिया on power 3, right? I can apply the binomial. You all know binomial distribution of binomial. How किस तरह से एक formula को binomially हम break up करते हैं? Everybody? Anyone who doesn't know? I'll give you the general expression as well, right? But we can divide this. I can apply this power 3 onto these two points separately, right? और अगर मैं उसको करूं तो आई कैन राइट डाउन दिस वुड बी समेशन ऑफ एफ द ब्रैकेट वुड बी समथिंग लाइक दिस एक्स माइनस 5 के ऊपर पावर 3 चली जाएगी, ठीक है? फिर ये पावर नीचे आ जाती है
और x माइनस फाइव पे से एक पावर कम हो जाती है, और अगला नंबर जो टू है वो एज इट इज विद इट्स साइन आ जाता है, अगर आप पॉजिटिव रखना चाहते हैं तो, और की पावर वन होती है, यू राइट right. ठीक है, अगले नंबर में क्या होता है, एक पावर कम होती है एक बढ़ती है, ऐसे ही है. सो अब नेक्स्ट स्टेज में आपके पास क्या होगा कि दिस थ्री और x माइनस फाइव की पावर टू से कम होकर एक हो जाएगी, और माइनस टू की पावर जो है वो स्क्वेयर हो जाएगी, और लास्ट नंबर जो है जब ये सिंगल हो जाएगा तो अगला नंबर जो है वो माइनस टू, क्योंकि अभी ये तो सिंपल थ्री है तो ये तो हम वैसे भी खोलते रहे हैं, वो भी करेंगे वो. इनफैक्ट मैं भी इस वक्त जो इसको वो कैंसिल हो जाएगा ना, असल में यहाँ पे भी मैं इसको एज पर दी खोल रहा हूँ, ए क्यूब प्लस थ्री ए स्क्वेयर बी प्लस थ्री ए बी स्क्वेयर प्लस बी क्यूब, मैं इसको खोल उस रहा हूँ, बाइनोमियल से नहीं खोल रहा अभी, तो इसलिए ये सिंपल खोल गया, उसमें कैंसिलेशन होंगी तो अभी जस्ट टू, मैं उसको भी जनरल एक्सप्रेशन को भी लिखता हूँ नीचे, मैं समेशन आपको एज इज लिख दिया मैंने, सिर्फ ऊपर वाले को खोल दिया मैंने, राइट. नाउ आई फर्दर सिंप्लीफाई दिस, मैं इसको ऊपर ले जाता हूँ इस जगह पे, ताकि इस जगह पे इसको खत्म करें. I can bring the delta f in, so it would become x minus 5 whole cube, और नीचे वाला इसके साथ आ जाएगा summation f, plus जो अगला number है 3, this 3 would become 6, यानी ये हो जाएगा minus 6, ठीक है, और summation f x minus 5 square divided by summation of f, दूसरा आपके पास term आ गई, ठीक है answer. नहीं है ना, देखो ये सिर्फ खोला है, ये अंदर गया है, यहाँ से दोनों मल्टीप्लाई हो गए, ये अलग कर दिया और ये नीचे अंदर आ गया, ठीक है. अभी नहीं कट सकता ना ये, क्योंकि आपके पास ये नंबर चेंज हो रहा है, एक्स इज ऑलवेज चेंजिंग, डाटा पॉइंट चेंज हो रहे हैं, ये फिक्स नहीं है, एक्स बार नहीं है, ये एक्स एक्स आई है, इन दोनों को काटना चाह रहे हो, नहीं कट सकता ना, क्योंकि ये क्या है, ये एफ मल्टीप्लाई होके आता है, ठीक है, दिस इज टू मल्टीप्लाइड बाई वन, फिर आगे ये अगले में अगली फ्रिक्वेंसी थ्री होगी, मल्टीप्लाइड बाई हो सकता है 1.5, और नीचे जो है सारी नीचे सम हो रहा है 2 + 3 आगे चल रहा है, तो ये कैंसिल नहीं हो सकते उस वक्त तक जबकि ये नंबर सेम ना होगा, ये नंबर यहाँ सेम हुआ, ये एक्स सेम हो, तब आप इसको कॉमन ले सकते हैं, फिर ये कट जाएगा, जिस हम पहले करते रहे समेशन एफ एक्स बार बाय समेशन एफ नहीं कट सकता है, क्योंकि एक्स बार फिक्स होता है, अदरवाइज नहीं कट सकते, ठीक है. सो माई पॉइंट इज ये दो टर्म्स हो गई. इन दी सिमिलर वे मैं थर्ड टर्म पे आता हूँ, थर्ड टर्म वुड बी ये 4 हो जाएगा, 4 टाइम्स 3 वुड बी 12, एंड समेशन ऑफ एफ एक्स माइनस 5 बाय समेशन ऑफ एफ, एंड दी लास्ट नंबर वुड बी माइनस 8, ऐसे ही है, लेकिन माइनस 8 को अगर मैं फर्दर सिंप्लीफाई करना चाहूँ तो आई कैन राइट डाउन कि दिस समेशन ऑफ एक्स एक्स माइनस 5 की होल पावर 0, तो क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, ठीक है, तो 8 ही आ जाएगा, जस्ट टू कीप दी नोटेशन सिंपल. अब मैं इसको दे देंगे एक सिंपल फॉर्म में लिख सकता हूँ, मेरा m, मैंने m37 यानी थर्ड मोमेंट अबाउट 0.7 से शुरू किया था, दैट वुड बी रिटन एज m35 थर्ड मोमेंट अबाउट 0.5, ये एक्सप्रेशन इसी के बराबर है ना, ये m35 है. दिस थिंग ओवर हियर इज नथिंग बट m35 थर्ड सेंट्रल मोमेंट अबाउट 0.5, सारे डाटा का किस तरह से वो पॉइंट्स सारे के सारे पॉइंट्स 5 के अबाउट फैले हुए हैं, दिस इज हाउ एज पर द डेफिनेशन. अगला लिखवाएं जी, नेक्स्ट क्या होगी, नेक्स्ट क्या लिखूं मैं, सेकंड टर्म ये है, कैन आई राइट डाउन दिस इज माइनस 6 इनटू एम 2 5, ये सेकंड सेंट्रल मोमेंट अबाउट 0.5 हो गया एज पर द डेफिनेशन. देखिए मैंने कोई चीज ऐसी नहीं अपनी तरफ से नहीं लिखी है, k की वैल्यू 2 है, c की वैल्यू 5 है, ठीक है जी. आपका नाम क्या है, असीफुल्ला, समझ आ रही है, क्लास में ही है, आ रही होती क्लास, पिछला वाला लेक्चर पढ़ा था, उनको थोड़ी मुश्किल हो रही होगी जिन्होंने पिछला लेक्चर बिल्कुल नहीं देखा, बट स्टिल आई एम ट्राइंग टू रिलेट द थिंग्स. ये ध्यान में रखिए कि ये सारे के सारे खास डाटा पॉइंट्स के अबाउट, डाटा पॉइंट्स हमारे पास अनग्रुप था, उसको हमने ग्रुप किया, ग्रुप करने के बाद हम ये सारी वैल्यूज निकाल रहे हैं. अभी मैं इसकी एप्लीकेशन एक आपको दिखाऊंगा, जिसमें हम नॉइज डाटा के ऊपर जब हम कम्युनिकेशन सिस्टम को मॉडल करते हैं तो किस तरह से नॉइज को रिकॉर्ड करके नॉइज की वैल्यूज एक्स साइज होंगी, 3.5 वोल्ट, 3.7 वोल्ट, 4 वोल्ट, 5 वोल्ट, 6 वोल्ट, 7 वोल्ट, उसका मीन निकाला जाएगा, उसकी वेरियंस निकाली जाएगी, ठीक है. पहले उसका आप बार डायग्राम बनाएंगे, फिर उसकी आप हिस्टोग्राम बनाएंगे, फिर उसका फ्री हैंड कर्व प्लॉट करके उसकी पीडीएफ प्लॉट कर लेंगे, फिर आपके मीन पे, मेडियन पे, वेरियंस पे,
मोमेंट अबाउट मीन पे, मोमेंट अबाउट ओरिजिन पे, सारी चीजें निकालते हैं आप, क्योंकि दे आर यूज वंस यू डिजाइन द कम्युनिकेशन सिस्टम, ठीक है? या फॉर दैट मैटर एनी, हम इसको जनरलाइज भी कर सकते हैं कि हम एक एक कंट्री के वेदर डाटा के ऊपर ये अप्लाई कर रहे हैं, एक कंट्री के हाइट डाटा के ऊपर अप्लाई कर रहे हैं, एक कंट्री के जेंडर डाटा के ऊपर अप्लाई कर रहे हैं। डाटा एक्स साइज कुड बी एनीथिंग, नाउ यू कैन फाइंड आउट द मीन मीडियन वेरियंस एनीथिंग फॉर दैट, और वो आपकी किसी ना किसी कैलकुलेशन में यूजफुलनेस उसकी होती है। सो नाउ दिस इज द सेकंड टर्म। अब मैं आता हूं थर्ड। थर्ड देखिए, ये थर्ड थी, ये थर्ड थी। सो अगर इसको भी मैं इसी रूल पे करूं तो ये क्या होगा, M15, ये फर्स्ट मोमेंट अबाउट 0.5 के बराबर होगा, और तो अगर लास्ट वाले पे चला जाऊं तो मेट वुड बी -8 M0 अबाउट 5। तो इसको मैं इस तरह लिख सकता हूं। देखिए अब क्या हुआ, मैंने एक टाइप ऑफ मोमेंट को किसी एक पॉइंट के अबाउट था उसको मैंने ब्रेकअप कर लिया किसी और पॉइंट के अबाउट। सो दिस इज द सिंपलीफिकेशन व्हिच वी कैन अचीव वंस वी राइट डाउन द मोमेंट्स इन टर्म्स ऑफ डिफरेंट डेटा पॉइंट्स। मेरा क्वेश्चन ये था, मैंने ये कहा था जी कि मैंने फॉर एग्जांपल डाटा अपनी ये डिस्ट्रीब्यूशन निकाल ली है अबाउट 0.7, मुझे बता दें अबाउट 0.5 क्या होगी, तो फ्रॉम दी अवेलेबल इंफॉर्मेशन आई कैन जस्ट सिंप्लीफाई एंड गेट द इंफॉर्मेशन। इसको अगर बोलेंगे, लेकिन हमें ये 0.5 चाहिए था। माय क्वेश्चन वाज के फाइंड आउट दी दिस मोमेंट इन इन टर्म्स ऑफ मोमेंट्स अबाउट 0.5, दैट वाज द रीजन। कि वो फिर आपने अब सारा देखिए, ये सारा का सारा अब 0.7 खत्म हो गया ना, 0.7 है इन टर्म्स ऑफ मोमेंट अबाउट 5 5 5 लिखना चाह रहे हैं। तो ये इसकी एक्सप्रेशन है। इस तरह से हम किसी को भी, मैंने जो ये स्टार्ट किया था, मैंने कहा था कि मोमेंट ऑफ एनी ऑर्डर अबाउट एनी पॉइंट इन दी डाटा कैन बी एक्सप्रेस इन टर्म्स ऑफ मोमेंट अबाउट एनी अदर पॉइंट, यू कैन डू इट। अब 5 की जगह इसको आप, मैं कहता हूँ जिसको आप अबाउट 0.2 करें, आप कर सकते हैं, आप कर सकते हैं। आपको मैं तो 1.5 के अबाउट करें, आप कर सकते हैं। मैं आपसे कहता हूँ 10 के अबाउट करें, अब वो भी कर सकते हैं। 10 माइनस हो जाएगा ना, ये इस नंबर को चेंज करना है आपने। अगर ये 10 है तो 10 -3 हो जाएगा। सो इट कैन बी एनी पॉइंट। आप अब से अब इसकी देखें एप्लीकेशन क्या है, या इसको कैसे आप इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। ठीक है, आपकी ये डिस्ट्रीब्यूशन थी, ये आपका डाटा था, आपका नॉइज डाटा था, कुछ भी था ये, आपने ये आपके डाटा पॉइंट्स से सारे, दिस वर ऑल डाटा पॉइंट्स, आपने जो फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन निकाली थी तो आपने यही तो कंप्यूट की थी कि जी किस बार के अंदर कितने पॉइंट्स लाए कर रहे हैं, से दिस इज द मीन। अब आप देख रहे हैं जी कि इस मीन के अबाउट ये डाटा कैसे फैला हुआ है। आप कहते हैं नहीं जी मैंने मीन के अबाउट ही देखना, मैं देखना चाहता हूँ कि मेरे चैनल में खास अमाउंट ऑफ नॉइज है जो कि 3 वोल्ट की आती है, मैं इसके अबाउट देखना चाहता हूँ कि मेरा डाटा कैसा डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो आई कैन डू दैट। मैं कहते हैं कि थियोरेटिकली एक वैल्यू हो सकती है नॉइज की -10 वोल्ट, डाटा वहां पे नहीं है, लेकिन मैं उसके अबाउट देखना चाहता हूँ कि मेरा नॉइज का डाटा कैसे फैला हुआ है, आई कैन डू दैट एज वेल। सो यू टेक एनी पॉइंट, यू रिमेंबर कि यहाँ पे हमारे पास डाटा पॉइंट थे, अगर आपको याद नहीं तो जस्ट रिमेंबर कि डाटा पॉइंट से रेंज फैली हुई थी, कि नॉइज अगर है तो वो -3 से +3 वोल्ट तक अगर एक सिस्टम के अंदर है, तो यहाँ पे इनके ये उसकी थ्योरेटिकल उसकी एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज हैं जो कैलकुलेट हुई हुई है, जो एक्चुअल डाटा आप एक्चुअल कंप्यूटेशन कर रहे हैं, ठीक है? और अकॉर्डिंगली उसको आपने फिर ये ब्रेकअप करके इस डाटा को इसकी कोई यूजफुलनेस डिफाइन की है। नाउ दिस इज समथिंग व्हिच वी कॉल्ड कि आपने डाटा के अंदर से कुछ यूजफुल इंफॉर्मेशन जो है वो एक्सट्रैक्ट कर ली। सो इन दिस वे वी कैन डू नंबर ऑफ थिंग्स। जी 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 कुछ कुछ कन्वोल्यूशन इज अनदर स्टोरी। कन्वोल्यूशन का ताल्लुक इससे नहीं है, मैं आपको बताता हूँ कन्वोल्यूशन क्या चीज है। कन्वोल्यूशन ये है कि देखो, ये एक मैथमेटिकल वे ऑफ डूइंग और इंटरप्रिटेशन ऑफ डाटा है। कन्वोल्यूशन इज नॉट इंटरप्रिटेशन ऑफ डाटा। कन्वोल्यूशन ये होता है कि आपका एक सिस्टम है, दिस फॉर ऑल, एंड यू हैव सम इनपुट अप्लाइड टू द सिस्टम, राइट? द सिस्टम इज समथिंग विच विल डू द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ दैट इनपुट एंड विल गिव यू अनदर थिंग विच इज नॉट द इनपुट, ठीक है? तो ये जो सिस्टम है इट इज कैरेक्टराइज बाय एन इम्पल्स फंक्शन, इसको हम कहते हैं इम्पल्स रिस्पॉन्स। जनरली इसको मैथमेटिक्स में एच से शो करते हैं, राइट?
ये जो एच है ये आपके सिस्टम आपकी इनपुट को कैसे चेंज कर रहा है, दैट इज द कन्वोल्यूशन, राइट। आप जब पैदा होते हैं तो आप एक, आपके घर में आप एक इनपुट है, अपने घर में आपके फादर आपके मदर एक सिस्टम है, आपको वो एक आप एक्स हैं, आपके आपकी जो ट्रेनिंग एकेडमी आपके पेरेंट्स हैं वो एच है, वो आपको वाई में कन्वर्ट करते हैं, आपको फिल्टर करवाते हैं, आपको एक सिस्टम से गुजारते हैं, राइट। तो अकॉर्डिंगली आप चेंज होते चले जाते हैं, आपके बहन भाई एक और एच है, आपका स्कूल एक और एच है, आई मीन टू से एक और सिस्टम है, ये सारे सिस्टम्स हैं, हम इन डिफरेंट सिस्टम से गुजरते हैं, ये फिल्टर्स हैं, हर सिस्टम एक फिल्टर होता है, फिल्टर इज अ कॉमन नेम फॉर एवरी सिस्टम, और इन अदर वर्ड्स एनीथिंग विच चेंजेस द इनपुट टू समथिंग विच इज नॉट द इनपुट इज अ फिल्टर, ठीक है। जो जनरल टर्म्स हम यूज करते हैं जी, पानी को फिल्टर कर लिया, तेल को फिल्टर कर लिया, तो क्या जो इनपुट पे दिया था वो नहीं रहा, आउटपुट पे कुछ और आ गया, राइट। तो हर सिस्टम एक फिल्टर है कॉमन ब्रॉड सेंस के अंदर, आपका घर एक फिल्टर है, आपके फादर मदर एक फिल्टर है, आपका स्कूल एक फिल्टर है, आपकी यूनिवर्सिटी एक फिल्टर है, हर एक आप जब एंटर होते हैं तो आप कुछ होते हैं, जब आप उस इंस्टीट्यूट को छोड़ते हैं तो कुछ और बन चुके होते हैं, तो यू आर ट्रांसफॉर्म्ड, राइट। सो दिस थिंग इज कन्वॉल्विंग यू, कन्वोल्यूशन इज अ मैथमेटिकल टर्म यूज्ड एज, या इसको आप कहें कि ये एक सिंप्लीफाइड नाम है या एक कॉम्प्लेक्स नाम है फिल्टर का, फिल्टर आसान नाम है और उसका कॉम्प्लेक्स नाम कन्वोल्यूशन है, ठीक है। तो वो एक डिफरेंट टाइप डिफरेंट चीज पे हम आएंगे, कन्वोल्यूशन के ऊपर भी हम आएंगे जब हम सिग्नल सिस्टम्स या डीएसपी के कुछ मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे जो कि अप्लाई होंगे आपके इंजीनियरिंग में, उनमें हम देखेंगे कि हाउ वी यूज दी कन्वोल्यूशन और इसका क्या मतलब है, बट दिस इज नॉट कन्वोल्यूशन, ठीक है। तो नाउ व्हाट आई वुड से कि आप इसको इस तरह कीजिए कि से आप एक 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 रिलेशनशिप कॉमन फाइंड आउट करने की कोशिश करें म्यू के और म्यू डैश के दरमियान। आई रिपीट, म्यू के वॉज दी kth order moment about mean and mu dash was about origin, so इनके दरमियान क्या एक कॉमन रिलेशनशिप हो सकता है, राइट। और इफ यू से आई कैन राइट डाउन, आई विल एक्सपेक्ट कि आप इसको बनाएंगे, लेकिन मैं यहाँ पे इसकी थोड़ी सी एक्सप्रेशन लिख देता हूँ कि म्यू के वुड बी इक्वल टू म्यू के डैश माइनस के टाइम्स म्यू डैश के माइनस वन इंटू म्यू वन डैश प्लस के टाइम्स के माइनस वन बाय 2 फैक्टोरियल म्यू ऑफ के माइनस टू डैश इंटू म्यू वन डैश स्क्वेयर एंड इट विल कॉन्टिन्यू एंड द लास्ट टर्म वुड बी बिल्कुल बाइनोमियल, इसमें इस जो की वर्ड है किंग पेन है वो बाइनोमियल है, लास्ट टर्म वुड बी म्यू वन डैश की पावर के, जो इसको आप सॉल्व करेंगे, बट आई हैव गिवन यू द हिंट, ट्राई टू फाइंड आउट ये कैसे निकला। This is the relationship between the two central moments which can be computed by computing a general expression. Okay, कुछ corollaries जो हमने अभी थोड़ी देर पहले की, यानी इनकी जो कुछ इनसे फर्दर जो चीजें डिराइव होती हैं वो ये थी। आई वुड से कि जरा इसकी डिटेल्स आप इसको जरा कंप्यूट करेंगे, देखें म्यू ऑफ जीरो वुड बी इक्वल टू म्यू जीरो डैश वुड बी इक्वल टू वन ऑलवेज, विल फाइंड आउट के जीरोथ मोमेंट अबाउट मीन वुड बी इक्वल टू जीरोथ मोमेंट अबाउट ओरिजिन एंड इट वुड ऑलवेज बी इक्वल टू वन फॉर एनी डाटा डिस्ट्रीब्यूशन। सिमिलरली म्यू वन वुड ऑलवेज बी जीरो जब भी आप कंप्यूट करेंगे, म्यू टू वुड बी इक्वल टू इज द इट इज कॉल्ड द स्टैंडर्ड द वेरियंस एंड इट वुड बी म्यू टू डैश माइनस, ये मैंने आपको भी करके दिखा भी दिया, दिस हैव बी जस्ट डिराइव्ड कि ये हमेशा इसके बराबर होगा, ठीक हो गया। बट ट्राई टू डू इट, डू द डेरिवेशन, ये आप कहेंगे इसकी कुछ आप स्टेप्स करके इसको जो जनरल एक्सप्रेशन है उनको सिंप्लीफाई करके देखेंगे ये कैसे आते हैं और ये इस तरह आते भी हैं कि नहीं आते। एंड देन अगर आपके पास से, मैं अगर एक जनरल एग्जाम्पल आपको दूं कि आप उसको सॉल्व कीजिएगा क्वेश्चन को, दैट इज दी इफ यू हैव दी एम फोर एक्स बार, ठीक है, सो एज पर द डेफिनेशन दिस वुड बी समेशन एफ एक्स माइनस एक्स बार होल पावर 4 बाय समेशन ऑफ एफ, इफ आई से एक्स बार इज इक्वल टू 1.5, ठीक है, तो ये 1.5 के अबाउट आ जाएगा। एंड माय क्वेश्चन इज देन, अगर ये
1.5 के अबाउट पता है, तो आप अबाउट 0.2 निकाल के मुझे बताएं कि कैसा निकलेगा इन टर्म्स ऑफ, यहाँ पे 1.5 जो है इन टर्म्स ऑफ 0.2 कैसे उसकी एक्सप्रेशन एक्सप्लेन होगी या खुलेगी। जस्ट डू इट एज अ प्रैक्टिस क्वेश्चन। Okay, so now coming on to some of the other parameters which are related. As we are discussing the distribution of data, so there is a term which is called skewness. जो हमने लास्ट क्लास में भी थोड़ी सी डिस्कस की थी कि हाउ वी डिटरमिन दैट द डेटा इज स्क्यूड टू द राइट टू द लेफ्ट। सो फॉर दैट मैटर स्क्यूनेस इज कंप्यूटेड एज, या इट्स डिफाइंड लाइक दिस वन, 3 times x bar minus median डिवाइडेड बाय सिग्मा। दिस इज कॉल्ड द पियर्सन कोफिशियंट ऑफ स्क्यूनेस। इसको डिफाइन करते हैं पियर्सन कोफिशियंट of skewness, right? Or this is Pearson coefficient of skewness. Then there is a, इसको एक और तरीके से भी define कर सकते हैं, that you go for the quartile number 3, add the quartile number 1 and subtract twice of the median and divide it by quartile number 3 minus quartile number 1. This will also give you the skewness of data. This is called the quartile formula for skewness. Okay, so just a matter of repeating another thing, that in fact आपके पास अगर ये distribution है, so जो normal distribution या symmetric distribution होती है वो it's something like exactly balanced out, where your mean is equivalent to the median. This would be symmetric. This would be the symmetric distribution. On the other hand, positively skewed data is if your, say if I just draw it here, something like this. So in this case, your mean would be somewhere here and median would be ahead of it. This would be median. This is called positively skewed. Now remember, there is data over here. It means ke kam data jo hai, ya ye kahein ki aapki class jo hai wo usme high achievers jo hai wo kam hai aur mostly average lot hai. To ye sara ka sara data yahan pe focused hua hai. On the other hand, another type of distribution would be something like this. So here in this case, if this is your mean value, then the median would be on the right hand side, and this is called negatively skewed. It means the high achievers are more than the low graders. More people are, yeah, more frequency is towards the positive side, yeah, higher side, right? एंड दिस बेसिकली ये जो स्क्यूनेस है किसी भी डिस्ट्रीब्यूशन की, वो इन एक्सप्रेशन की मदद से निकाली जा सकती है कि क्या वैल्यू है। तो ये एक एक्सप्रेशन, ये सेकेंड एक्सप्रेशन। द थर्ड वन वुड बी विच इज कॉल्ड द परसेंटाइल फॉर्मूला फॉर दिस स्क्यूनेस इज, इट कैन बी P90। एंड रिमेंबर वी ऑलरेडी डिफाइंड कि ये पीज क्या है, क्यूज क्या है, एम क्या है और सिग्मा क्या है और एक्स बार क्या है, ठीक है, वी ऑलरेडी डिड दिस। So now if we plug in these values, this would also give me the skewness of data. This is called the percentile. Formula for the skewness. Right? Or yet another expression can be written, which is, if I write it over here, this skewness
would be equivalent to, shortly we saw that there is a term mu k. So mu 3, if you get the mu 3 value and divide it by mu 2 power 3 by 2, this would also give you the skewness. This is called moment coefficient of skewness. Moment coefficient of skewness. So this skewness, in fact, is the tendency of data towards the right side of the mean or the left side of the mean, how it is distributed, right? Another thing which gives some information about the data distribution is called the kurtosis. I hope there's no issue in this expressions over here. If we know all these values by mathematical computations, if we frequency distribution plot kar lete hain, data points hamare paas hain, x bar, m, sigma, sab nikal sakte hain, to skewness ki value aani shuru ho jayengi, right? Those would tell us ke ji ye kis tarike se right ke left jo hai wo distributed hai. So हम इससे इस पर्टिकुलर वैल्यूज के थ्रू कुछ हम कह सकते हैं. अब इस जो वैल्यूज आएंगी, फॉर एग्जांपल कुछ आएगी ना वैल्यू से, अब मैं कहता हूं कि जी ओके व्हाट वी डू, नाउ से दैट स्क्यूनेस वैल्यू कम्स आउट टू बी जीरो. आपने जब वैल्यूज प्लग इन की, स्क्यूनेस की वैल्यू जीरो आ गई, तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन है, स्क्यूनेस है ही नहीं. यानी एक्स बार जो है या मीन वैल्यू जो है वो मीडियन के बराबर है, तभी तो खत्म हुआ. एक्सप्रेशन में अगर आप जाएं तो वो जीरो आएगा ही उस वक्त जब उसका न्यूमिनेटर जीरो होगा, और वो सिर्फ उस वक्त जीरो होगा जब ये दोनों वैल्यूज बराबर होंगे, तो स्क्यूनेस वुड बी जीरो. सेकेंड केस हो सकता है कि स्क्यूनेस की वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन जीरो आ जाए, और थर्ड हो सकता है कि स्क्यूनेस की वैल्यू लेस देन जीरो आ जाए जब उनको आप अप्लाई करें. तो अगर आपके पास ग्रेटर देन जीरो आती है, इट मींस इसका मतलब यह है कि आपका जो एक्स बार है वो मीडियन से बड़ा है. यानी दिस इज अ पॉजिटिवली स्क्यूड केस, यू कैन सिंपली से बाय कंप्यूटिंग द वैल्यू, ये पॉजिटिवली स्क्यूड है. जब स्क्यूनेस की वैल्यू लेस देन जीरो आती है, इट मींस कि एक्स बार की वैल्यू जो है वो मीडियन से छोटी है, तो दिस इज अ नेगेटिवली स्क्यूड केस. यू कैन बाय ऑब्जर्विंग दिस वैल्यू यू कैन कमेंट ऑन दिस. ठीक हो गया जी. सो स्क्यूनेस को हम इस तरह से यूज करके किसी डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में अपनी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं. ओके, दिस इज एज फार एज द स्क्यूनेस इज कंसर्न. नाउ कमिंग ऑन टू द कर्टोसिस. हाँ जी, कौन बताएगा? कर्टोसिस का नाम सुना हुआ है कि क्या चीज होती है ये? एनीवन आउट ऑफ इंडिया? कर्टोसिस. जी आदिल, कर्टोसिस नाम नहीं सुना, कभी नहीं सुना? हाँ जी इमरान जी, आपका नाम क्या है? नसीबुल्ला. आप कभी नहीं सुना? अच्छा, कर्टोसिस इन फैक्ट इज इट डिफाइंस द डिग्री ऑफ पीकेडनेस फॉर अ डिस्ट्रीब्यूशन. कि आपकी एक डिस्ट्रीब्यूशन आपने प्लॉट कर दी, ये डिस्ट्रीब्यूशन आपके पास आ गई है, तो अब ये डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो इस तरह की भी हो सकती है और ये इस तरह की भी हो सकती है. ठीक है, तो उसमें किस तरह का उतार चढ़ाव है उर्दू जुबान में, राइट? डिग्री ऑफ पीकेडनेस इज डिफाइंड बाय द कर्टोसिस. डिग्री ऑफ पीकेडनेस, degree of peakedness for a frequency distribution is defined by the so iske liye bhi we have some of the expressions.
Okay, so we have the kurtosis. It is defined as alpha 4 and it is fourth moment about mean divided by second moment about mean squared. We know how to compute these central moments. So this is called the alpha 4, which is called the kurtosis. And based on the value computed, we can say which type of distribution is it. Like iski jo values nikalti hai generally, if this alpha 4 is equivalent to 3, here the value is, the central value is 3 instead of 0. Agar to iski value 3 nikalti hai, it means this distribution is a normal distribution. But this alpha 4, if it comes out to be greater than 3, then this distribution is leptokurtic. Leptokurtic means isme peakedness jo hai wo zyada hai. It's a peaked one. And if this alpha 4 comes out to be lesser than 3, then it is a platykurtic distribution. Platykurtic means it's a flat distribution. Theek hai? So in this way, we can find out some information about the graphical way or graphical shape of the frequency distribution by if we go for the kurtosis. So this was all as far as the statistical informations about the data, which could be group data, which could be ungrouped data, can be found. So here we end for the statistical things. क्या क्वेश्चन जो इधर अल्फा 4 की वैल्यू निकलेगी ये म्यू 4 और म्यू 2 निकाला जा सकता है इस पर दी हमने जो पहले निकालते रहे हैं ठीक है ये वैल्यूज आ जाएंगी जब इसको आप प्लग इन करेंगे तो यहाँ पे एक आंसर आएगा राइट दैट हैज टू बी मेजर्ड इन रेफरेंस टू पॉइंट नंबर 3 अगर ये तीन वैल्यू आ जाती है एग्जैक्ट 3 आती है तो दिस वुड बी अ नॉर्मल कर्व अगर ये 3 से बड़ी आती है तो ये लेप्टोकर्टिक किस्म का कर्व होगा अगर 3 से छोटी आती है तो प्लेटिकर्टिक किस्म का कर्व होगा 3 इज अ स्टैंडर्ड वैल्यू आप कहेंगे इसके अंदर जब हम इसको निकालते हैं तो स्टैंडर्ड 3 के अगेंस्ट कंपेयर होता है वो आपकी बात ठीक है कि 3 क्यों है लेट्स फाइंड आउट मैंने इसको इतना गौर नहीं किया आप इसमें जरा नेक्स्ट क्लास में आप भी पढ़ें कि व्हाई वी कंपेयर इट अबाउट 3 आई आल्सो गो ओवर इट विल सी इट आई एम श्योर इधर व्यू 4 की जो वैल्यूज निकलती है दैट वुड बी दैट हैज सम रिलेशनशिप विद नंबर 3 देयर वुड बी सम स्टैंडर्ड वैल्यू जो कि हमेशा ये 3 के अबाउट लिया जा रहा है बुक यार मैंने बुक एज सच कोई मेंशन की नहीं आपको मैंने तो कोई बुक नहीं बताई वो कुछ चीजें वहां से हैं कुछ चीजें कहीं और से हैं देयर आर मल्टीपल बुक्स अब ये इस बुक में नहीं है मेरे ख्याल में इसके अंदर जब हम जाएंगे प्रोबेबिलिटी वाले स्टफ को देखेंगे तो वो यहाँ पे होगी ठीक है बट दिस इज नॉट फ्रॉम एनी बुक ये स्लाइड्स में देख ले आप या अगर कोई अच्छी किताब मिलती है तो ढूंढ ले देख ले आप आई हैव माय ओन नोट्स मैं तो उसमें से आपको करवा रहा हूँ ठीक है एंड योर क्वेश्चन इज गुड आप यू फाइंड आउट के 3 क्यों है ठीक है लेकिन चूंकि हमारा एम ये है कि हमने अभी सिर्फ इस चीज पे फाइंड आउट करना हमने स्टैटिस्टिक्स को डिटेल में नहीं पढ़ना कि स्टैटिस्टिक्स की अपनी क्या थ्योरी है फॉर एग्जांपल तो इसलिए मैंने इसकी डिटेल में मैं नहीं गया 3 ही क्यों लिया जा रहा है मेरा ध्यान में गया कि जब फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन आपके पास आ जाए तो उसके बारे में आप ये कमेंट कर सकें कि ये किस तरह की है डिस्ट्रीब्यूशन एज फार एज दिस डिस्क्रिप्शन स्टेट्स तो ये नेगेटिव हो सकता है क्योंकि 3 से कम नेगेटिव हो सकती है कोई वैल्यू लेकिन उसकी भी क्या इंटरप्रिटेशन होगी वो अगेन देखी देखे जाने की जरूरत है जब हम स्टैटिस्टिक्स का कोर्स पढ़ते हैं इंजीनियरिंग में तो फिर इनको डिटेल में पढ़ते हैं कि जी ये जो कर्टोसिस है इसमें माइनस आए तो क्या होगा और निकालेंगे तो कैसे निकलेगा सारी कंप्यूटेशन क्योंकि मैं अभी उसकी डिटेल में नहीं जा रहा हूँ मैं आपको सिर्फ एक ब्रीफ अकाउंट दे रहा हूँ कि जी कर्टोसिस को स्क्यूनेस को फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन को बार चार्ट्स को हिस्टोग्राम को पॉलीगॉन्स को इनको हम कैसे ये क्या चीजें थी अगर आपने पहले पढ़ी हुई तो एक तरफ रिफ्रेश हो जाए और अभी आप करंट एप्लीकेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको आप देख सकें तो डिटेल्स में आप यू कैन ऑलवेज गो एंड सी कि ये कैसे 3 क्यों है सॉरी
स्पेक्ट्रल डेंसिटी का इस अभी इससे कोई ताल्लुक नहीं. स्पेक्ट्रल डेंसिटी इज अ वर्ड, जब हम इसको हम कहते हैं पीएसडी, ठीक है, या ईएसडी, पावर स्पेक्ट्रल डेंसिटी या एनर्जी स्पेक्ट्रल डेंसिटी. वो इनफैक्ट आप क्या करते हैं कि आप अपनी डिस्ट्रीब्यूशन का एक पीडीएफ, ये पीडीएफ की बात, अभी तक टाइम डोमेन में, हम फ्रीक्वेंसी डोमेन में नहीं गए. वंस वी गो इनटू द फ्रीक्वेंसी डोमेन देन वी गो एंड यूज दीज टर्म्स पीएसडी ईएसडी, ये वो उस डोमेन की टर्म्स है. ये टाइम डोमेन बात हो रही है अभी, डाटा इज इन टाइम, आप उसकी डिस्ट्रीब्यूशन देखना चाह रहे हैं. एंड वंस यू ड्रॉ द फ्री हैंड कर्व आफ्टर दिस फ्रीक्वेंसी बार एंड हिस्टोग्राम स्टफ, तो वो चीज बनती है, उसको हम नाम देते हैं पीडीएफ, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन, हमने नाम दिया था उसको, ठीक है. तो उस पे आएंगे हम, दैट इज इनफैक्ट मे बी इस लेक्चर में या अगले लेक्चर में हम पीएसटी पे भी आ जाएंगे कि वो कैसे जो है वो उसको इंटरप्रेट किया जाता है, ठीक है. सो अगर ये चीज यहाँ पे क्लियर हो गई, देन वी मूव टुवर्ड सम ऑफ दी, अब हम प्रोबेबिलिटी स्टफ की तरफ आ जाते हैं. यही हमेशा यही होगा, इस डिफाइंड लाइक दिस. इफ आई हैव नॉट रिटन से दिस इज डिफाइंड, द टॉसिस इज डिफाइंड लाइक दिस, डेफिनेटली इसकी कोई डेरिवेशन होगी, हम उस पर मैं नहीं जा रहा हूँ कि डेरिवेशन क्या है. अगेन माई पॉइंट इज के दी डिटेल्स आर अननेसेसरी, राइट. वी शुड बी एबल टू यूज दी डिफाइंड टर्म्स, कि ये है तो अब इसका क्या, इसको कैसे यूज करना है, राइट. कहीं पे अगर कर्टोसिस की बात हो रही हो तो शुड नो यार कि क्या बेसिकली इसने क्या चीज निकाली होगी, राइट. द एम इज दैट, उसकी डिटेल में अगर जाना है तो आप यू कैन ऑलवेज गो एंड फाइंड आउट गुड बुक्स, आप गूगल करके देख लें, आपको इस पर काफी कुछ मिल जाएगा. ओके, स्टिल रैंडम सिग्नल्स पे मैं आई वुड लाइक टू नॉट गो ऑन टू दिस, आई वुड कवर अप सर्टेन थिंग्स, अदर थिंग्स फर्स्ट. बिल्कुल कर लीजिए, चलिए 5 5 मिनट की आप ब्रेक कर, वी अगेन वी डू इट अगेन, राइट. सो वी कैन डू अ ब्रेक, कैन स्टॉप द रिकॉर्डिंग, माने नहीं. सो इनफैक्ट वी कवर्ड अप बिट ऑफ ऑल द स्टैटिस्टिकल स्टफ, नाउ लेट्स मूव ऑन टू सम अदर थिंग व्हिच आर रिलेटेड टू द सेम थिंग्स. सो फर्स्ट इज let's just have a we should do something about the random signals and random variables, and then we'll move on to the probability stuff. So here in fact if we observe our daily life, then we will find out that whatever things we are observing around us, they are all random, there is no certainty in their occurrence. As far as the signals are concerned, all those things which we observe is a signal. You are observing this light, this is a signal for you. This is a visual signal. You are listening to my speech, this is a signal for you. This is an audio signal. Right? आप जो भी देखते हैं, आप जो भी सुनते हैं, in fact we have 6 senses. All those senses give us some sort of signals. हम सूंघते हैं, हमें एक सिग्नल मिलता है. हम टच करते हैं, हमें एक सिग्नल मिलता है. हम देखते हैं, हमें एक सिग्नल मिलता है. हम बोलते हैं या सुनते हैं, हमें सिग्नल मिलता है, या हम सिग्नल ट्रांसमिट करते हैं, राइट. सो ऑल द सेंसेस विच आर देयर इन अ ह्यूमन बॉडी, दे आर इनफैक्ट सम मैकेनिजम्स टू रिसीव और इंटरप्रेट अ सिग्नल, राइट. सो सिग्नल इज नॉट ओनली रिलेटेड टू अ टर्म, के जो सिर्फ शायद एक का आपने देखा हो जी कि ये साइनसॉइडल वेव फॉर्म यही एक सिग्नल है, या ये सॉर्ट ऑफ यही एक सिग्नल है, नहीं. ये तो कुछ कॉमन टाइप्स हैं. सिग्नल इज अ वेरी मच रियल लाइफ टर्म विच इज एनी थिंग विच यू कैन ऑब्जर्व. सो इन आवर लाइफ वी आर ऑलवेज ऑब्जर्विंग सिग्नल्स. सम सिग्नल्स आर सम ऑफ सम इम्पोर्टेंस टू अस, सम आर नॉट इम्पोर्टेंट. सो वट एवर सिग्नल्स आर इम्पोर्टेंट, दोज आर द इंफॉर्मेशन सिग्नल्स. जो इम्पोर्टेंट नहीं है, दोज आर द जंक सिग्नल्स या नॉइज सिग्नल्स. We do not want to process a signal that is a noise for us. We want to process a signal that is a important information signal for us. So information could be audio, could be video, could be data, could be anything, right? So next thing is, the signals are always random because the real life events, they are never certain. आज मौसम घंटे बाद क्या होगा आपको नहीं पता. आज सामने सड़क पे कितनी गाड़ियां गुजरेंगी आपको नहीं पता.
आपके घर जाते हुए खुदा ना खास्ता कोई एक्सीडेंट होगा, आपको नहीं पता, राइट? बारिश होगी, नहीं पता, राइट? क्लास खत्म होगी, नहीं पता। सो ऑल दी थिंग्स आर अनसर्टन, रियल लाइफ इवेंट्स आर नॉट सर्टन, देर इज नो सर्टेनिटी। यू कैन ऑलवेज टॉक विद सम प्रोबेबिलिटी कि ओके जी इतने परसेंट चांसेस हैं कि ये होगा बेस्ड ऑन सम प्रीवियस डाटा, राइट? सो सिग्नल्स आर ऑलवेज रैंडम, एंड दी सिमिलर वे जब आपके सिग्नल्स रैंडम होते हैं तो इन सारे सिग्नल्स का आप एक ग्रुप ऑफ इंफॉर्मेशन क्रिएट कर सकते हैं जिसको हम देखेंगे थोड़ी देर बाद जब हम उस टॉपिक पे जाएंगे कि वी कॉल देम दी स्टोकेस्टिक प्रोसेसेस। देर आर लॉट ऑफ रैंडम सिग्नल्स, यू कलेक्ट देम ओवर पीरियड ऑफ टाइम। दिस इज वन सिग्नल, दिस इज सेकेंड सिग्नल, सीरीज ऑफ सिग्नल ओवर टाइम, दिस इज थर्ड टाइम सिग्नल, एंड दी ऑल ऑल दीज इंस्टेंसेज वंस दे आर गैदर टूगेदर वी कॉल इट अ स्टोकेस्टिक प्रोसेस। स्टोकेस्टिक प्रोसेस और अनदर नेम फॉर दिस इज रैंडम प्रोसेस। इट्स द कलेक्शन ऑफ रैंडम इवेंट्स, कलेक्शन ऑफ रैंडम डेटा, राइट? वी विल गो इन डिटेल्स ऑफ दिस लेटर, बट एट द मोमेंट जस्ट एन इंट्रोडक्शन दैट वंस यू कलेक्ट ऑल दीज सिग्नल्स। लाइक मैं एग्जाम्पल दे सकता हूँ कि से दिस इज जून 1 एंड दिस इज मॉर्निंग 6 o'clock एंड यू स्टार्ट ऑब्जर्विंग द ट्रैफिक ऑन दी फॉर एग्जाम्पल सरीना चौक, राइट? यू सी ओके जी 6 बजे यहाँ पर 10 गाड़ियाँ आई थी, 7 बजे जो है वो 50 गाड़ियाँ थी, 8 बजे बीती थी, 9 बजे कुछ और हो गई, अल्टीमेटली आपने रात 12 बजे तक ये डाटा रिकॉर्ड किया, राइट? सो दिस इज अ रैंडम सिग्नल विच यू आर जनरेटिंग, अ रैंडम डाटा फॉर जून 1। फॉर जून 2 अगेन यू स्टार्ट विद द सेम ऑपरेशन एंड नाउ यू विल ऑब्जर्व दैट डाटा वुड वेरी, इट वुड नॉट बी द सेम, इट मे वेरी, इट मे बी सेम एज वेल बट दे वुड बी अनसर्टेन, एंड ये देयर वोंट बी एनी सर्टेनिटी कि हाउ दिस डाटा वुड चेंज। सिमिलरली यू कीप डूइंग दिस ऑपरेशन मे बी फॉर टिल जून 30, सो यू विल कलेक्ट 30 डिफरेंट डाटा सेट्स या 30 डिफरेंट इंस्टेंसेस। इनको हम नाम देते हैं मैथमेटिक्स की जुबान में इनसॉम्बल, इंसॉम्बल्स हमें हम इकट्ठे कर सकते हैं। कलेक्शन ऑफ ऑल इंसॉम्बल्स ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम वुड गिव मी अ रैंडम प्रोसेस, इट्स अ कंप्लीट प्रोसेस व्हिच इज डन फॉर ट्रैफिक मॉडलिंग ऑफ मे बी अ पर्टिकुलर चौक। इन द सिमिलर वे दिस इज वन स्टोकेस्टिक प्रोसेस बिकॉज दिस डेटा बाय लुक ऑफ इट हैज गॉट नो इन्फॉर्मेशन, बट वंस वी प्रोसेस स्टैटिस्टिकली जो हमने भी थोड़ी देर पहले देखा उन स्टैटिस्टिक्स को जब हम अप्लाई करते हैं यहाँ पे तो इस पर्टिकुलर सेट के अंदर से कुछ इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट की जा सकती है, राइट? डू आई कन्वे माय पॉइंट? सो दिस इज वन स्टोकेस्टिक प्रोसेस। आई कैन अप्लाई इट ऑन टू एनी अदर थिंग, लाइक फॉर एग्जांपल आई कहता हूं कि जी ओके दिस पर्टिकुलर कर्व व्हाट आई डू आई टेक फॉर एग्जांपल पाकिस्तान एंड आई स्टार्ट ऑब्जर्विंग द एवरेज हाइट ऑफ मेल पॉपुलेशन इन द कंट्री। सो से दिस इज 1980 आई स्टार्ट ऑफ कि दिस वॉज द एवरेज हाइट मे बी वॉज जस्ट 4 फीट, देन आई ऑब्जर्व फॉर 1981 इट चेंजेस टू 4 फीट 6 इंचेस, देन आई गो फॉर 86, मे बी इंटरवल कुड बी डिफाइंड बाई मी 80 के बाद 90 हो सकता है, देन 2000 2005 2010 अल्टीमेटली दिस कर्व वुड बी ऑब्टेन्ड बाई मी फॉर पाकिस्तान फॉर एग्जाम्पल, दिस इज द एवरेज हाइट डाटा फॉर पाकिस्तान। आई कैन डिफाइन अनदर कर्व फॉर द एवरेज हाइट ऑफ श्रीलंका फॉर एग्जाम्पल and I can again do this for the same duration from 1980 to maybe 2015. Another curve would be obtained which would be entirely different from the previous one. There is no certainty. Every year the things are varying and in the similar way the future is unknown. What, how would it change in the future? But based on this available data we can do some statistical calculations and can predict something about the future. That is the important thing. That is the important thing of a stochastic process, right? So this is maybe for example with Pakistan, this is for the Sri Lanka, a third curve would be for Nepal, fourth curve maybe for Bhutan, sixth curve maybe for India. Ultimately I take all the countries of South Asia and I define this data. So this complete data set, these all ensembles would give me a stochastic process which is related to a average height of the male population. I can draw it for the
वेदर कर्व, आई कैन गो फॉर द इंटायर वर्ल्ड. फॉर एग्जाम्पल एशिया से मैं एक कर्व सिर्फ एशिया के लिए प्लॉट कर सकता हूँ, दूसरा यूरोप के लिए, फिर ऑस्ट्रेलिया के लिए, फिर इंग्लैंड, फिर आपके अमेरिका, साउथ अमेरिका के लिए, नॉर्थ अमेरिका के लिए. सो इट्स माई स्कोप हाउ आई एम चेंजिंग द स्कोप एंड आई कैन डिफाइन अ स्टोकेस्टिक प्रोसेस. एंड दैट स्टोकेस्टिक प्रोसेस इन फैक्ट नथिंग बट द कलेक्शन ऑफ डाटा विच हैज गॉट सम रिलेशनशिप टू द फ्यूचर. इफ यू अप्लाई द स्टैटिस्टिकल वैल्यूज जिनको हमने नाम देंगे मीन का, मोमेंट्स का, इनकी मदद से वेरियस का, इनकी मदद से हम फ्यूचर को प्रेडिक्ट कर सकते हैं, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. और लोकल लेवल पे आ जाए तो हम नॉइस सिग्नल ले सकते हैं कि जी ये एक चैनल को मैंने मॉडल करना है, ये नॉइस सिग्नल है मेरे पास मे बी फॉर एग्जाम्पल सुबह 10 से लेके या ये कहेंगे जी महीने की पहली तारीख जब मैंने शुरू किया, जीरो एक्सपेरिमेंटल डे पे ये पहले दिन का नॉइज है, फिर सेकेंड फर्स्ट एक्सपेरिमेंटल डे का डाटा है, फिर थर्ड का है, फिर फोर्थ का, अल्टीमेटली 30 दिन का एक्सपेरिमेंटल डाटा नॉइज कहेंगे जी. नॉइज लेवल इस कमरे में जब हम बात करते हैं तो क्या है, किस तरह वेरी कर रहा है हर घंटे में हर वैल्यू. और जब वो नॉइज का डाटा आ जाए तो उस नॉइज नॉइज फंक्शंस को या उन सारे नॉइज के डाटा को हम प्रोसेस करके कुछ इन्फॉर्मेशन गेन कर सकते हैं और उसकी बेस के ऊपर एक कम्युनिकेशन सिस्टम डिजाइन कर सकते हैं जो कि इफेक्टिव हो उस चैनल के लिए. राइट, सो दिस इज अगेन नाउ दैट विल बी दिस मॉडल या दिस स्टोकेस्टिक मॉडल या दिस स्टोकेस्टिक प्रोसेस वुड बी फॉर द नॉइज. So my point is that stochastic process can be collected for any type of application. ठीक है, आपका background CS का है या double का ही है आपका? हाँ, मेरे ध्यान में आप CS चल रहे हैं, तो ऐसा मतलब नहीं कि CS वाला बैठा हो यहाँ, all double और TN वाले हैं ना आप? CS वाले fast और current में आप TN में आ गए तो फिर आपको मेहनत थोड़ी एक्स्ट्रा करनी पड़ेगी. लेकिन आई आई थिंक मैं चीज़ें तो समझ आ रही है, मैंने कोई ऐसी ऐसी कोई बात, मैं कोशिश ये करता हूँ कि चीज़ें जो है लिंक करूँ, लेकिन स्टिल क्योंकि बैकग्राउंड अगर आपका नहीं है तो कुछ चीज़ें आपको शायद थोड़ी एक्स्ट्रा रिटेन करनी पड़ेंगी या देखनी पड़ेगी. तो माई पॉइंट वॉज कि जी स्टोकेस्टिक प्रोसेस जो है उसको हम डिफाइन कर सकते हैं, इस पर हम डिटेल में बाद में भी आएंगे. आई विल नॉट गिव दीज मच डिटेल्स जो ये रिलेटेड एग्जाम्पल्स है, शायद उस टाइम पर मैं ना बताऊँ, बट आई जस्ट टेक फ्रॉम हेयर ऑन. सो इनफैक्ट एक स्टोकेस्टिक प्रोसेस जो है वो एक टाइम के अबाउट एक कैलकुलेशन या अमाउंट ऑफ डाटा है. अब मैं इसके ऊपर यहाँ पे एक्स एक्सिस मेरा टाइम ट्रेवल कर रहा है और इस जगह पे मेरे पास कुछ रैंडम वैल्यूज ट्रेवल कर रही हैं. अगर मैं एक टाइम के ऊपर से मैं कहूँ जी कि मैंने हाइट कटर रिकॉर्ड किया, मुझे 2000 में बताएं ईयर 2000 में पाकिस्तान में एवरेज हाइट क्या थी, श्रीलंका में क्या थी, नेपाल में क्या थी, भूटान में क्या थी, इंडिया में क्या थी, तो आई कैन ड्रॉ अ लाइन. इफ आई फिक्स द टाइम एक्सिस आई कैन ड्रॉ अ लाइन एंड द वैल्यूज वुड बी रैंडम. आई डोंट नो कि क्या निकल सकता है, मैं कभी श्योरिटी से नहीं कह सकता कि 2000 में पाकिस्तान में एवरेज हाइट क्या थी, आई हैव टू सी दैट. ठीक है, सो दैट वुड बी माई रैंडम वेरिएबल. वेन एवर अ स्टोकेस्टिक प्रोसेस इज स्टॉप्ड इन टाइम वी गेट द रैंडम वेरिएबल. So that is generally defined by the capital letters, right? और यहाँ पे sex की value जो है पाकिस्तान के लिए हो सकता है 4 feet हो, इंडिया के लिए 4.5 हो, नेपाल के लिए 4.2 हो, श्रीलंका के लिए 3.6 हो, ये वैल्यू चेंज होगी. सो ऑल दी वैल्यूज नाउ दी दैट इवेंट इज सेम, आई एम जस्ट मेजरिंग द एवरेज हाइट, बट दैट एवरेज हाइट इज चेंजिंग वेरिंग फ्रॉम रीजन टू रीजन. सो दिस इज द रैंडम वैल्यू विच आई एम ऑब्टेनिंग. सो I repeat, yeah, I related ke a random variable x of a represent the functional relationship between a random event and a real number. So this is a real number which I obtain, and I am associating a random experiment ya kahenge ek event ko usse associate kar rahe hain. Random variable is always association of an event with a real number, right? Okay, so capital letters are used, x, capital X, capital Y, or अगर से x है और x की वैल्यूज बहुत सारी हो सकती है, उनको हम स्मॉल कह सकते हैं. दिस x कुड बी 3, तो स्मॉल x मीन रैंडम वेरिएबल की वैल्यू जो है वो 3 है, तो वो स्मॉल x है. कैपिटल x मीन्स देयर कुड बी मोर देन वन वैल्यू विच इट कैन अज्यूम. सो x इज अ जनरल नोटेशन. देन जनरली वी राइट डाउन दिस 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 पर्टिकुलर वैल्यू विद दिस. ये इसको हम जब भी लिखते हैं कि प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स लेस देन इक्वल टू 3, इट मींस के रैंडम वेरिएबल की वैल्यू 3 या 3 से कम हो, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है, वी डिफाइन इट लाइक दिस. सो एज रिटन हियर इट मींस दैट द प्रोबेबिलिटी दैट रैंडम वेरिएबल एक्स विल टेक अ वैल्यू लेस देन और इक्वल टू 3.
right? Now, if you see these expressions here, you can link them to shortly concluded terms and definitions which I gave earlier for the moments. Like if you observe over here, this mx is called the mean of a random variable. It's called expected value of random variable, ya e of x b kehte hain. Expected value operator ko suna hoga. No? Expected value of something is its average value. Na, agar aap kehte hain ji ki kya expected value hai किसी भी चीज की, तो उसकी एवरेज वैल्यू ले लेते हैं आप. आप कहते हैं कि क्या एक्सपेक्टेड हाइट है पाकिस्तान में एक एवरेज बंदे की. तो फिर आप, ये एक जनरल काम है, आप जब भी इसको निकालने जाएंगे आप कहेंगे ओके एवरेज निकाल लूंगा. एवरेज एक्सपेक्टेड है, एक्सपेक्टेडली वही होती है जो एवरेज होता है. 100 बंदे आप एवरेज निकालेंगे तो वो जो एवरेज निकलेगी वो एक्सपेक्टेड वैल्यू जनरली उसके आसपास ज्यादा होगी. तो एक्सपेक्टेड वैल्यू इज ऑलवेज द एवरेज वैल्यू. इट इज जनरली रिप्रेजेंटेड लाइक दिस ई ऑफ एक्स. और ये एक्सप्रेशन यहाँ लिखी हुई है, x इज द इंडिविजुअल वैल्यूज ऑफ रैंडम वेरिएबल्स, p इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ दैट पर्टिकुलर रैंडम वेरिएबल एंड इट इज इंटीग्रेटेड ओवर टाइम. इन दिस सिनेरियो दिस इज इंटीग्रेटेड ओवर ऑल द वैल्यूज ऑफ x. ये एक्सप्रेशन जो है, ये जो पर्टिकुलर मीन है, दिस इज द फर्स्ट मोमेंट ऑफ पीडीएफ अबाउट ओरिजिन. अगर मैं आगे जाऊं, इधर आ जाऊं वेरिएंस के ऊपर, तो अगर आप अभी थोड़ी देर पहले हमने इसको म्यू स्क्वायर कहा था या म्यू टू कहा था, तो वहां पे इफ यू रिमेम्बर इट वाज म्यू टू डैश माइनस म्यू वन डैश स्क्वायर. यू रिमेम्बर दैट? और वो क्या चीज थी? वो यही थी, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ रैंडम वेरिएबल स्क्वायर माइनस एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ रैंडम वेरिएबल स्क्वायर, उसका स्क्वायर कर दिया जाए, व्हिच इज बेसिकली नथिंग बट द मीन. तो ये सारी की सारी एक्सप्रेशंस वही हैं, बट दे आर ओवर द लॉन्गर ड्यूरेशन. सो दैट इज व्हाई दे आर यूज्ड विद द हेल्प ऑफ दिस इंटीग्रेशन. वहां पे क्या था? समेशन था, समेशन एफ एक्स बाय समेशन एफ. सो ये समेशन है, इट इज रिप्लेस्ड विद इंटीग्रेशन वंस द वेरिएबल और वैल्यूज आर discontinuous, या आप कहेंगे the values are not discrete, they are continuous and they are over a longer duration from minus infinity to infinity. So you do the integration, integration replaces the addition. So यही same चीज जो है, जब हमने x bar को वहां पर define किया था, that was summation fx by summation f. ये mean था, अब वहां पर उसको define किया इस तरीके से. अब ये क्या किया? सिर्फ ये integration आपने कर दी है summation की जगह, right? x is as it is, अगर आपको नजर आ रहा हो. और जो समेशन होता है, इट अप्रोचेस टुवर्ड्स प्रोबेबिलिटी. किसी भी चीज का समेशन जो है, अगर उसको आप इन्फिनिटी कहेंगे, जिसकी लिमिट जो है वो n टेंड्स टू इन्फिनिटी, देन दिस वुड बिकम द प्रोबेबिलिटी. ये रिलेटिव फ्रीक्वेंसी है, रिलेटिव फ्रीक्वेंसी को जब आप जब वैल्यू को बहुत बढ़ाते चले जाते हैं तो इट बिकम्स द प्रोबेबिलिटी. इसलिए यहाँ पे सारी वैल्यूज जो है वो प्रोबेबिलिटी से रिप्लेस हो गई है. ठीक है, ओके, लेट्स ऐसे, अगर इसको मैं फिलहाल यहाँ पे छोड़ू, लेट्स रिलेट द रिलेटिव फ्रीक्वेंसी टर्म्स फर्स्ट, ताकि आप सो लेट्स डू द प्रॉपर्टीज ऑफ रिलेटिव फ्रीक्वेंसी. फिर इसको हम इधर दोबारा ले आते हैं. अभी हमने वहां सारी जो डाटा इकट्ठा किया था वो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी की बात करते रहे. So any random experiment may have k possible outcomes. So हम उसको sample space का नाम देते हैं. हम कहते हैं ओके जी, वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, और we can go up till k. So number of occurrences of any outcome in n trials is a number between 0 and n. So if I call के जी, जो मेरे पास n के n है, ये 0 से लेके n तक हो सकता है. और के बिटवीन 1 to k. सो दिस इनफैक्ट एन ऑफ के इज द नंबर ऑफ अकरेंसेज ऑफ एनी आउटकम. नंबर ऑफ अकरेंसेज ऑफ एनी आउटकम इन एन ट्रायल्स ऑफ एक्सपेरिमेंट. अगर आपसे
कॉइन को टॉस करते हैं तो हेड जो है, अगर आप 5 दफा टॉस करते हैं तो हेड 0 से लेके 5 दफा तक आ सकता है, ठीक है, 0 भी आ सकता है, 5 दफा भी आ सकता है, ठीक है। तो ये उसकी बात हो रही है कि वो नंबर जो है वो जितने आपने ट्रायल किए हैं उसकी उसकी रेपिटेशन जो है उस पर्टिकुलर इवेंट की, हो सकता है बिल्कुल ना हो सकता है कि सारे टाइम पे वही आए, ठीक है। तो ये उसकी बात हो रही है। सो अगर इसको हम डिवाइड करते हैं बाय एन, एन इज दी टोटल नंबर ऑफ रेपिटेशंस, सो दैट वुड गिव मी दी रिलेटिव फ्रिक्वेंसी बिटवीन 0 एंड 1। सो माई रिलेटिव फ्रिक्वेंसी वुड बी एफ के एन इफ आई डिवाइड द इंटायर थिंग्स विद एन, सो इट वुड बी बिटवीन 0 टू 1, और के 1 टिल कैपिटल के। और सारी आउटकम्स को जब हम सम करते हैं, जब हम समेशन करते हैं एन के ऑफ एन का, द आंसर इज टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स 1 से लेके अगर मैं इसको के तक, कैपिटल के तक जमा करता जाऊं तो एन आ जाएगा स्मॉल के, ठीक है, समझ आई बात की। से आपने अगर 3 दफा कॉइन को टॉस किया, 2 दफा हेड आया और 1 दफा टेल आई, ठीक है, तो दोनों को जमा करें तो आंसर 3 आएगा ना, तो 3 दफा ही आपने एक्सपेरिमेंट किया था, तो एक एन के जो है वो हेड वाला है, दूसरा के जो है वो टेल वाला है, तो ऐड हो गया, तो ये इसके बराबर आएगा। अगर मैं दोनों साइड को स्मॉल एन से डिवाइड कर दूं, तो जनरली अभी मैंने डिफाइन किया था कि जब इसको हम डिवाइड करते हैं एन से तो वी गेट द रिलेटिव फ्रीक्वेंसी। अब ये बेसिकली अगर देखो ना, ये 2 टाइम्स अगर हेड आया है तो इसकी रिलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या है, 2 बाय 3, और दूसरे की रिलेटिव फ्रीक्वेंसी है 1 बाय 3, कि 3 में से 1 दफा वो आया, 2 दफा दूसरा आया, तो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी इज एज पर द डेफिनेशन दिस। और अगर मैं अब इसी को यहीं भी दोबारा अप्लाई करूं तो दिस वुड बिकम, जब मैं एन से डिवाइड करूंगा दोनों साइड को, दिस वुड बिकम के समेशन ऑफ ऑल द रिलेटिव फ्रीक्वेंसीज वुड बी इक्वल टू 1, ठीक है ना, 2 बाय 3 प्लस 1 बाय 3 इज 1, राइट। सो वी आर इंटरेस्टेड इन अक्रंस ऑफ इवेंट्स एसोसिएटेड विद द आउटकम्स ऑफ एन एक्सपेरिमेंट, ठीक है ना, जैसा मैंने भी आपको एग्जाम्पल दिया। सो टोटल अगर आपके पास से मैं कहूँ कि जी इवेंट्स अलग अलग फ्रिक्वेंसी जो आई है, अभी थोड़ी देर पहले हमने जो बात की है, से मैंने कहता हूँ कि जी मेरे पास जो टोटल वैल्यू आएगी दैट वुड बी इंडिविजुअल, एक अगर मेरे पास से ये वाली आई है, दूसरी जो है वो ये वाली आई है, तो दोनों को सम करके टोटल एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज आ जाती हैं, ठीक है। और जो इसकी रिलेटिव फ्रीक्वेंसी है दैट वुड बी इफ यू डिवाइड दिस विद द टोटल नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट्स, दैट वुड बी, इसको भी डिवाइड करेंगे आप तो इट वुड बी एफ जीरो उसकी फ्रीक्वेंसी प्लस एफ टू की फ्रीक्वेंसी, दोनों को ऐड करके आपके पास आ जाएगा, ठीक है। अब पॉसिबिलिटी वही होती है ना कि मैंने जो एग्जांपल जो भी आपको दी, और कि आप कह सकते हैं, कह दीजिए कि ऑड नंबर ऑफ बॉल की अकरेंस अगर 0, 1 और 2 नंबर्ड बॉल, 3 बॉलें बास्केट के अंदर है, एक में 0 और 1 लिखा हुआ है, एक में 0 लिखा हुआ है, एक में 2 लिखा हुआ है, क्या प्रॉबिलिटी है कि जी इवन नंबर आएगा तो वो 0 हो सकता है या 2 हो सकता है, 1 नहीं हो सकता। तो ये बेसिकली अगर से हम निकाल रहे हैं सिर्फ इवन नंबर की अकरेंसेज, तो 0 की अकरेंस और 2 की अकरेंस ऐड करेंगे तो टोटल अकरेंस ऑफ इवन नंबर आ जाएगी, और उनकी फ्रीक्वेंसी निकाल ली तो एन से डिवाइड कर देंगे कि वो उस टोटल अकरेंसेज में कितना दफा 0 आया, कितना दफा 2 आया, तो अब ये टोटल फ्रीक्वेंसी ऑफ इवन नंबर बॉल या अपीयरेंस ऑफ इवन नंबर ऑफ बॉल आ गई, ठीक हो गया। और अगर से अब इसको हम जनरलाइज कर दें और हम इसको कोई भी एक नंबर डिक्लेयर कर दें कि जी ये कोई भी एक इवेंट है सी, और वो डिपेंडेंट है 2 डिफरेंट इवेंट्स के ऊपर, इसमें एक ए है और एक बी है और मे भी एक तीसरा कुछ और भी है, तो उन सब की फ्रीक्वेंसीज ऐड करते चले जाएं तो टोटल फ्रीक्वेंसी निकल सकती है। सो ये जो पर्टिकुलर समेशन ऑफ फ्रीक्वेंसीज, आई कैन कॉल इट दी वन ऑफ द प्रॉपर्टी ऑफ रिलेटिव फ्रीक्वेंसी इफ आई गो बैक। सो हेयर दिस वन इज वन प्रॉपर्टी, रिलेटिव फ्रीक्वेंसी वुड बी बिटवीन 0 एंड 1, राइट। एंड सेकेंड प्रॉपर्टी इसके, इसको आप सम अप करेंगे तो हमेशा 1 आएगा, सेकेंड प्रॉपर्टी ये, और थर्ड प्रॉपर्टी जो है वो ये वाली है। ये दी आर कॉल्ड द 3 प्रॉपर्टीज ऑफ रिलेटिव फ्रीक्वेंसी व्हेनेवर यू आर
एसोसिएटिंग एन इवेंट विद द अकरेंस ऑफ इवेंट, ठीक हो गया। तो बेसिकली यही जो चीज है, यही रिलेटिव फ्रीक्वेंसी जो है, दिस इज टेलर्ड टुवर्ड्स द थ्योरी ऑफ प्रोबेबिलिटी, जिसको हम एक्सियोमैटिक अप्रोच कहते हैं। एक्सियोमैटिक या जिसे हम कहेंगे एक्सप्रेशन बेस्ड अप्रोच टू थ्योरी ऑफ प्रोबेबिलिटी। वी कॉल के जब ये रिलेटिव फ्रीक्वेंसी जो है ये इन्फिनिट नंबर तक आप इसको रिपीट करें, दिस एफ के ऑफ एन को, दिस वुड बिकम द प्रोबेबिलिटी, ठीक है ना। अभी हमने कहा ना ये 2/3, तो ये उसकी प्रोबेबिलिटी भी तो है ना। सिमिलरली 1/3 ये उसकी प्रोबेबिलिटी भी है, ठीक है। लेकिन ये प्रोबेबिलिटी सर, हमने मैंने आपको एग्जाम्पल दी थी लास्ट क्लास में कि आप जब एक कॉइन को टॉस करते हैं 10 दफा, हो सकता है एक बंदे का 10 की 10 दफा हेड आ जाए, लेकिन आपको तो ये पढ़ते आए कि यार कि 5 दफा हेड आना चाहिए, 5 दफा टेल आनी चाहिए। अब अजहर अली जो है पिछले सारे जो है वो टॉसेस जीत रहा है, तो ये तो थ्योरी ऑफ फेल हो जाती है। तो ऐसी चीज नहीं है। अगर अजहर अली को हम लगा दें कि अगले 50 साल तक या 500 साल तक वो टॉस टॉस करता रहे और फिर ये वैल्यूज देखें, तो हमें नजर आएगा जी कि उसने आधी दफा हेड लिया होगा, आधी दफा टेल लिया होगा। इट्स ऑलवेज द टाइम विच इज रिलेटेड। जब भी हम टाइम बढ़ाते हैं तो वो जो हमारी जो गलती है वो ठीक हो जाती है, शॉर्ट टाइम में वो गलत ही रहेगा, कभी भी ठीक नहीं होगा। तो ये रिलेटिव फ्रीक्वेंसी, ये है तो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी, लेकिन ये प्रोबेबिलिटी उस वक्त बनेगी जब हम इसको बहुत ज्यादा दफा रिपीट करके एक्सपेरिमेंट करेंगे, इनफिनिट नंबर ऑफ टाइम्स एक्सपेरिमेंट करेंगे, ओनली देन इट इज पॉसिबल। सो बेस्ड ऑन दीज थ्री डेफिनेशंस या थ्री प्रॉपर्टीज ऑफ रिलेटिव फ्रीक्वेंसी, वी कैन गिव द थ्री बेसिक प्रोबेबिलिटी लॉज एज वेल, जो कि आप सारे पहले पढ़ चुके हैं आई एम श्योर। उसमें क्या है जी के हमेशा जो प्रोबेबिलिटी है वो 0 से 1 के दरमियान होती है। प्रोबेबिलिटी ऑफ एनी इवेंट ए इज ऑलवेज, देखिए अभी आप फर्स्ट को देखें जाके पीछे, तो वो यही चीज है रिलेटिव फ्रीक्वेंसी की। ये देखिए आप ये इन्फिनिट नंबर ऑफ टाइम रिपीट करेंगे तो ये भी प्रोबेबिलिटी बन जाएगा, और वो ये पहला आपके पास पहला एक्सियम है प्रोबेबिलिटी का। सेकेंड को आप देखें जब आपने उधर लिखा हुआ है, उसमें है कि आप टोटल करें तो हमेशा 1 आता है। तो इधर भी सारी प्रॉपर्टीज को या सैंपल स्पेस की प्रॉपर्टी को जब कंप्यूट करते हैं तो वो 1 होती है सारे इवेंट्स की। और थर्ड है कि आप जब भी प्रॉपर्टी ऑफ 2 इवेंट्स निकालते हैं जो कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होते हैं ए यूनियन बी, सो दैट वुड बी इक्वल टू प्रॉपर्टी ऑफ ए प्लस प्रॉपर्टी ऑफ बी। ये थर्ड लॉ है जो कि हम यूज करते हैं प्रॉबिलिटी के अंदर। प्रॉबिलिटी ए और बी वुड बी प्रॉबिलिटी ऑफ ए प्लस प्रॉबिलिटी ऑफ बी, ठीक हो गया। सो दिस इज हाउ थ्योरी द प्रोबेबिलिटी एक्सियम्स वर्क। ये चीज इसके बाद इसी के ऊपर सारी की सारी प्रोबेबिलिटी जो है वो डिपेंड करती है। अच्छा, व्हाट वी डू नाउ इफ आई गो एंड रिलेटेड टू द थिंग्स ओवर हियर, देखिए अब यहाँ पे क्या हुआ। यहाँ पे आपने आप बल्कि इससे पहले लेट मी जस्ट गिव एन एग्जाम्पल ऑफ अनदर थिंग, या इसको मैं एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से रिलेट करूँ। अगर यहाँ पे आपको नजर आ रहा है कि मीन इज इन फैक्ट एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ रैंडम वेरिएबल व्हिच इज इंटीग्रल ऑफ एक्स टाइम्स प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स टाइम्स डीएक्स, ठीक है। सो लेट्स टेक एन एग्जांपल, मैं एक केस लेता हूँ। कैसे आई हैव मैंने चलिए आसान सा लेते हैं कि हमने एक कॉइन को टॉस किया 3 दफा टॉस किया, तो हमारे पास जो रैंडम इवेंट है वो है कि अकरेंस ऑफ हेड क्या हो। से आपने टॉस किया, ठीक है, मैं x को डिक्लेयर कर रहा हूं कि x इज द अकरेंस ऑफ हेड, ठीक है, यानी h, मैं कैपिटल h भी कह सकता हूं इसको, मैंने कहा था कैपिटल वर्ड से शो करते। तो अब से आंसर ने एक्सपेरिमेंट किया इसका, ये बेचारा जो था ना वो इसकी लक इतनी अच्छी नहीं थी, इसका हर दफा जो है ना टेल आई, सही हो गया। ओके जी, कौन कौन और है, इमरान ने किया फॉर एग्जाम्पल, इमरान का 1 दफा हेड आ गया, 2 दफा टेल आ गई, एक ही काम किया, ठीक है। अच्छा जी, और कौन है, आपका नाम क्या है, सलीम, सलीम ने किया जी, इसके 2 दफा हेड आ गया, और इस्लाम साहब आप लकी थे, 3 दफा जो है ना आपके नाम से इस्लाम लिखा हुआ था, 3 दफा आपका हेड आ गया, ठीक हो गया। तो हमारे पास जो अकरेंस ऑफ एच है या जो रैंडम इवेंट है
वो इन तीनों, इन चारों में से कोई एक वैल्यू ले सकता है ना, कुछ भी हो सकता है। या तो हो सकता है सबके सब टाइम हेड आ जाए, हो सकता है एक टाइम पे भी ना आए, ठीक हो गया। सो अगर मैं इसकी सैंपल स्पेस में रहूं, सो दैट वुड बी ऑल टेल्स, ठीक है, इसको हम कहेंगे जीरो हेड। अब मैं अगर वन हेड पे जाऊं, तो वन हेड जो है वो हो सकता है कि पहली दफा में, क्योंकि मैंने 3 दफा टॉस किया, हो सकता है मेरे पास, बेहतर ये कि हम इसकी ये टी डायग्राम बना लें, ताकि वहां से हमारे पास चीजें जो है ना क्लियर हो जाएंगी। पहली दफा में ये आ सकता है, दूसरी दफा में फिर इन दोनों में से कोई ऑप्शन हो सकती है, तीसरी दफा में फिर कोई ऑप्शन हो सकती है। ठीक है जी। तो अगर मैं इसको लिखना चाहूँ, तो सारे ये सारी टेल हो सकती हैं, हेड टेल टेल हो सकती है, फिर आपके पास टेल हेड टेल हो सकती है, हेड हेड टेल हो सकती है, फिर टेल टेल हेड हो सकता है, फिर हेड टेल हेड हो सकता है, फिर आपके पास टेल हेड हेड हो सकता है, ये ऑल हेड हो सकता है। ठीक है, ये सैंपल स्पेस बन सकती है। जब भी आप इसको एक्सपेरिमेंट करेगा, तो इनमें से कोई एक तरतीब बनेगी। तीनों दफा टेल आ सकती है, पहली दफा हेड, दो दफा टेल आ सकता है, फिर किसी का पहले टेल, फिर हेड, फिर टेल आ सकता है। तो ये सारी के सारे पॉसिबिलिटीज हैं जब कॉइन को 3 दफा टॉस किया जाए, ऐसे ही है। सो सी, अब मेरे पास जो रैंडम है, जब इसको इसका एक छोटा सा ग्राफ बनाता हूँ और इसको मैं रिलेट करूंगा, जो भी हमने थोड़ी देर पहले लिखा है, इसको हमने कहा जी इंटीग्रल एक्स पी एक्स पी एक्स, इसी को हम ये समेशन एक्स पी भी कह सकते हैं, क्योंकि इंटीग्रल इज नथिंग बट समेशन साइन, दोनों चीजें बराबर हैं। एक्स टाइम्स प्रोबेबिलिटी सम कर लें, इंटीग्रेट कर लें, बात एक ही है। एंड दिस गिव्स मी द एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ रैंडम वेरिएबल। इंटीग्रल यूज करते हैं जब आप कंटीन्यूअस वैल्यूज ले रहे होते हैं, यानी आपके पास रैंडम वेरिएबल 1.1 भी है, 1.11 भी है, और जब आप समेशन कर रहे होते हैं, तो उस सूरत में आपका डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल है, इट वुड बी ओनली 1 देन 2 देन 3। तो ये क्योंकि रैंडम है, और ये रैंडम भी, और ये डिस्क्रीट है, क्योंकि हेड या 0 होगा, या 1 होगा, या 2 होगा, या 3 होगा। तो वी विल यूज दिस एक्सप्रेशन टू फाइंड आउट द एक्सपेक्टेड वैल्यू। ठीक हो गया। सो आई टेक द वैल्यू ऑफ एक्स, एक्स कुड बी 1, कुड बी 2, 3, ये तीनों वैल्यूज हो सकती हैं। अब अगर मैं प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स निकालता हूं, एक्स इक्वल्स टू एक्स आई, तो ये इंडिविजुअल वैल्यूज जो है वो एक्स आईज है, ये एक्स 0 है, ये एक्स 1 है, ये एक्स 2 है, ये एक्स 3 है, राइट। अब प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए क्या है, वी नीड टू फाइंड आउट द अकरेंस ऑफ दैट इवेंट डिवाइड बाय द टोटल अकरेंसेस। तो टोटल अकरेंसेस 8 है। अब मैं कहता हूं जी कि 0 टाइम का इवेंट इसमें कितनी दफा आया है, वन है, तो इट वुड बी 1/8, 1/8 वुड बी द प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड बीइंग 0, यानी इस इवेंट को करने में 1/8% चांसेस हैं कि हेड जो है वो कोई नहीं आएगा। इसके चांसेस बड़े कम है कि कोई ऐसा बंदा ऐसा बैड लकी हो या अनलकी हो कि उसके सारी दफा जो है टेल आ जाए। ओके, अब भाई गो के जी, ऐसे ऐसे चांसेस कितनी है कि जी एक दफा तो हेड आ जाए। तो देखिए ये तो कैंसिल हो गया, पहले में खत्म हो गया, ये सिंगल हेड है, एक सिंगल हेड है, दो सिंगल हेड है, तीन, तो तीन चांसेस ऐसे हैं। 3/8 वुड बी द पॉसिबिलिटी ऑफ रैंडम वेरिएबल प्रोबेबिलिटी जब एक्स आई 1 हो। 2 वाला देखते हैं, 1, 2, 3, तो ये भी 3/8 है, तीनों दफा ऐड आ जाए, ऐसी एक पॉसिबिलिटी बन सकती है आउट ऑफ 8। तो ये प्रोबेबिलिटी हो गई इन सब की। ठीक हो गया। नाउ व्हाट आई डू, आई गो एंड फाइंड आउट एक्स टाइम्स पी, ये एक्स है, ये उसकी प्रोबेबिलिटी है, ये आंसर क्या आएगा, 0। इधर आंसर क्या आएगा, 3/8। अच्छा एक मिनट, पहले इससे पहले यहां पे करते हैं समेशन ऑफ प्रोबेबिलिटी करते हैं जी, क्या है। अभी हमने कहा था ना, एक रूल है कि इसकी सम को करें तो आंसर 1 आना चाहिए, तो इन सबको जमा करें तो क्या आएगा, 1 आ जाएगा। पहला रूल कंप्लीट हो गया। दूसरा रूल क्या था कि जी प्रोबेबिलिटी 0 या 1 के दरमियान होती है, तो देखिए सारी प्रोबेबिलिटी 0 या 1 के दरमियान है। अब इधर आ जाते हैं, एक्स टाइम्स पी 3/8, इधर करेंगे तो क्या जवाब आएगा, 6/8, इधर करेंगे तो क्या आएगा, 3/8। समेशन एक्स पी करें जी, अब इन सबको सम करें तो क्या होगा, 3 + 6 + 3, 12/8, क्या आंसर आया, 3/2, क्या आंसर आया,
1.5। मैंने क्या कहा था कि जो समेशन एक्स पी अभी हम थोड़ी देर पहले देख के आएंगे, दिस इज इक्वल टू एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स व्हिच इज इनफैक्ट नथिंग बट द मीन वैल्यू ऑफ दैट रैंडम वेरिएबल। तो इधर देखिए इसकी मेन वैल्यू क्या है, 1.5 है। रैंडम वेरिएबल 0 1 2 3 में से हो सकता था ना, एवरेज निकालने तो क्या निकलेगी, 1.5 निकलेगी। तो इसने दे दी ना हमें, दैट मींस के जो एक्सप्रेशन ऊपर लिखते हुए आए हैं हम, ये किसी किसी वजह से इस तरह लिखी हुई है, राइट। सो दिस मीन वैल्यू कैन बी कंप्यूटेड विद द हेल्प ऑफ दिस, और इसको हम नाम देते हैं फर्स्ट मोमेंट ऑफ प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रैंडम वेरिएबल एक्स और द मीन वैल्यू। और ये वही चीज है जो हम थोड़ी देर पहले फर्स्ट वन आवर में हमने लेक्चर में देखा था, इसको हमने म्यू वन का नाम दिया था, ठीक है। द सेंट्रल मोमेंट अबाउट ऑरिजन है ये, दिस इज द सेंट्रल मोमेंट अबाउट ऑरिजन, राइट। एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स माइनस जीरो है ये, विच इज नथिंग बट द एम वन अबाउट जीरो, विच वॉज इफ यू रिमेंबर समेशन ऑफ एफ एक्स माइनस जीरो बाय समेशन एफ। ये वही चीज है, क्योंकि देखिए ये जो इधर आ रहा है वो इसमें इनफैक्ट आपके पास ये सेम चीज समेशन ऑफ एफ एक्स बाय समेशन एफ, दिस थिंग इज सेम एंड द अदर समेशन रिलेटिव फ्रीक्वेंसी वंस द लिमिट गोज टू इन्फिनिटी बिकम्स द प्रोबेबिलिटी। इट इज इंस्टेड ऑफ समेशन नाउ इंटेग्रल ऑफ एक्स पी एक्स, अभी हम आपको थोड़ी देर पहले हमने कहा था ना, देखो जब समेशन एन के था वहां पे हमने एन से डिवाइड किया था तो ये क्या बन गया था, रिलेटिव फ्रीक्वेंसी बन गई थी। उस रिलेटिव फ्रीक्वेंसी को हमने कहा कि जब ये इन्फिनिट हो जाती है तो ये प्रोबेबिलिटी बन जाती है। तो ये उसी से रिलेट करके मैं से ये बताना चाह रहा हूँ कि ये एक्सप्रेशन कोई नई चीज नहीं है, वही हम पिछले जो करते हुए आ रहे हैं वही एक्सप्रेशन है। सो दिस इज द फर्स्ट मोमेंट। अगर मैं कहूँ जी कि मैंने सेकेंड मोमेंट निकालना है, सो दैट वुड बी ई ऑफ एक्स माइनस जीरो स्क्वेयर, मीन के अबाउट अगर निकालना तो वहां पे ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा जैसा नीचे लिखा हुआ है। दिस इज द सेकंड मोमेंट ऑफ पीडीएफ अबाउट ओरिजिन, राइट। लेकिन जब वेरिएंस की बात होती है तो वेरिएंस में आप देखें यहां पे ओरिजिन की जगह आ गया है मीन वैल्यू, तो वेरिएंस इज द सेकंड सेंट्रल मोमेंट अबाउट मीन। दिस ई ऑफ एक्स माइनस एम एक्स इज नथिंग बट समेशन ऑफ, जिसका पहले हम करते हुए थे ना, एक्स माइनस एक्स बार स्क्वेयर बाय समेशन एफ, जिसको हमने नाम दिया था एम टू ऑफ एक्स बार। ये वही चीज है, राइट। सो दिस इज द वेरियंस, वेरियंस इज डिफाइंड लाइक दिस, राइट। और हमने फिर इसको सिंप्लीफाई किया था इस एक्सप्रेशन में जो नीचे लिखी हुई है। तो वेरियंस ऑफ एनी रैंडम वेरिएबल कैन बी रिटन एज एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ मीन स्क्वेयर वैल्यू ऑफ एक्स माइनस स्क्वेयर ऑफ द एवरेज ऑफ द रैंडम वेरिएबल। ओके, लेट्स हैव अ क्विज। अगर मैं आपसे कहूं जी कि ये एक्सप्रेशन है तो यहां लिखी हुई है, इसको लिखें अपनी कॉपी में। So this is the quiz. Quiz number one. Expected value of x minus x bar square. इसको हमने कहा कि variance of x है, ठीक है। और भी मैंने आपसे कहा कि इसको simplify करते हैं। This is expected value of x square minus expected value of x whole square. My question is, give me these steps from here to reach to this point. इसको कैसे सिंप्लीफाई करें कि यहां तक आ जाए, डू दी स्टेप्स।
इतनी लंबी डेरिवेशंस नहीं है यार ये तो। तो एक लाइन का जवाब है, जस्ट वन लाइन आंसर। हाँ जी कैसे करेंगे, चलें बताएं। हाँ कौन बोल रहा है, क्या करूं बताओ। ओके एक्स स्क्वेयर। हाँ जी आदिल, 2x एक्स बार ठीक है। आगे अगर एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑपरेटर जो है, ये ऑपरेटर है बेसिकली, तो इट विल गो इन, तो ये एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स स्क्वायर हो गया। आगे क्या करूं, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ 2x एक्स बार प्लस एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स बार स्क्वायर। आगे क्या करूं, वन बाय वन। हाँ जी राइट साइड से क्या करें, ये एक्सपेक्टेड, इसको कुछ करना या ये ऐसे ही रहना, ये चूंकि इधर भी अवेलेबल है। ओके जी इसको एज इट इज रख लेते हैं क्योंकि ये तो मेरे ख्याल में रहेगा। आगे क्या करूं, ये टर्म खत्म हो जाएगी कैसे। हाँ एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑपरेटर जो है वो एवरेज वैल्यू देता है ना आपको, तो एवरेज वैल्यू ऑफ कांस्टेंट टू से, अगर टू एस इसकी एवरेज वैल्यू क्या होती है, अगर एक कांस्टेंट है उसकी एवरेज वैल्यू क्या है, उसकी एवरेज जीरो कैसे होती है, उसकी एवरेज वैल्यू वो खुद होती है यार, टू होती है, तो उस पे एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑपरेटर लगता ही नहीं है, तो कांस्टेंट्स के ऊपर कभी भी एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑपरेटर नहीं लगता क्योंकि उसकी वैल्यू वही होती है। ठीक है तो यहाँ पे ये भी कांस्टेंट है ये भी कांस्टेंट है राइट। अगर मैं ऐसा लिखूंगा जी एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ 2x क्या है, तो बेसिकली टू बाहर चला जाएगा, एक्सपेक्टेड वैल्यू एक्स पे लगेगी सिर्फ, तो इस जगह पे भी ये माइनस टू टाइम्स एक्स बार विल गो आउट एंड एक्सपेक्टेड वैल्यू विल बी ऑपरेटेड ऑन टू द एक्स ओनली, राइट राइट और रॉन्ग। ठीक है कांस्टेंट आपने सेपरेट कर दिया। ठीक है सिमिलरली अगले वाले पे जाते हैं, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स बार स्क्वायर, ये एक्स स्क्वायर जो है इसके ऊपर है बिल्कुल, और ये ओवरऑल एक्सपेक्टेड वैल्यू लगी हुई है ताकि कंफ्यूजन ना हो। अब इसका जवाब क्या होगा जी आदिल, आदिल फिर जीरो हो जाएगा, किसरा जीरो हो जाएगा, एक्स बार की वैल्यू से 1.5 थी, उसका स्क्वायर जो था वो 2 पॉइंट समथिंग था, तो इसकी वैल्यू वही होगी ना, एक्स बार स्क्वायर होगा। अब आगे आगे चले, इधर क्या होगा, 2x बार ये क्या है, e of x क्या है, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ रैंडम वेरिएबल इज व्हाट, इज एवरेज, सो दिस वुड बी x बार प्लस x बार स्क्वायर, ये क्या चीज है, कैन आई राइट डाउन दिस इज e ऑफ x स्क्वायर माइनस x बार स्क्वायर, 2x² में से 1x² निकल गया तो माइनस के x² बच गया, और x² क्या चीज है, x बार क्या चीज होती है, e ऑफ x होती है, और स्क्वायर करें तो उसका स्क्वायर कर दें, तो यही चीज आ गई ना। सो अगेन ये क्या है, ये एक टाइप ऑफ मोमेंट अगले टाइप ऑफ मोमेंट पे डिपेंडेंट है। इफ यू रिमेंबर हमने कहा था जी कि वेरियंस इज द सेकंड सेंट्रल मोमेंट अबाउट मीन व्हिच हैज बीन शोन इन टर्म्स ऑफ सेकेंड मोमेंट अबाउट ऑरिजन अबाउट जीरो, फर्स्ट मोमेंट अबाउट जीरो, रिमेंबर वो म्यू के डैश और म्यू के हमने आपस में इन टर्म ने कहा था जी के मोमेंट अबाउट 4 है, उसको मोमेंट अबाउट 2 शो करें, अबाउट 3 शो करें, तो ये वही चीज है, बट हैज सिंप्लीफाइड सम ऑफ द कैलकुलेशंस, वेरियंस कैन बी कंप्यूटेड इन टर्म्स ऑफ सिंपलर मोमेंट्स, आसान टर्म्स में एक हैवी टर्म को निकाला जा सकता। सो ये जो सारी ऊपर अब इक्वेशंस हैं यहाँ पर हमने थोड़ी देर पहले जो आपको दिखाई, दे ऑल आर रिलेटेड राइट, और इट कैन बी एक्सपेंडेड एज वेल, ये जो इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं उस स्टोकेस्टिक प्रोसेस के वो ये मीन और इसकी वेरियंस है, दे आर द मोस्ट कॉमन या मोस्ट पॉपुलर टर्मिनोलॉजीज विच आर कंप्यूटेड फॉर एनी डिस्ट्रीब्यूशन, बट वी कैन गो फॉर द हायर ऑर्डर मोमेंट्स
वी कैन गो फॉर द थर्ड मोमेंट, वी कैन, जिस अभी हमने कहा कर्टोसिस वॉज द फोर्थ ऑर्डर मोमेंट म्यू फोर, स्ट्रेस्क्यूनेस वॉज द थर्ड ऑर्डर मोमेंट म्यू थ्री, राइट। तो वो पीनी से निकलती है, स्क्यूनेस उसकी एक चीज बता रही है, कर्टोसिस एक और चीज बता रही है, इस तरह से कुछ और भी पैरामीटर्स हैं। इफ यू गो इन टू डिटेल्स ऑफ स्टेटिस्टिकल प्रॉपर्टीज यू विल फाइंड आउट नंबर ऑफ वैल्यूज जो के जिनकी मदद से आप कुछ डिटरमिन कर सकते हैं या उसको यूजफुल बना सकते हैं। सो वी कैन गो, वी कैन इनफैक्ट डिफाइन द kth मोमेंट अबाउट मीन इन द सिमिलर वे वी कैन अबाउट द kth मोमेंट, kth ऑर्डर मोमेंट अबाउट ओरिजिन। दोनों टाइप्स में म्यू के में भी और म्यू के डैश में भी आप किसी भी ऑर्डर तक जा सकते हैं और उसको कहीं ना कहीं यूटिलाइज किया जा सकता है, विच वुड गिव यू सम इंफॉर्मेशन अबाउट द डाटा, हाउ दैट एक्सपेरिमेंटल डाटा हैज बीन डिस्ट्रीब्यूटेड, राइट। सो दिस इज एज फार एज द PDF is concerned. Abhi we have less time, otherwise yeah, chale isko to hum kar lete hain na yahan tak to. Now there is a term which is called the probability mass function. Abhi humne jo baat ki thi, this was the PDF, probability distribution function. Humne kaha okay ji ye plot kare aap data ko, aap us frequency ko n se divide kar denge to aapko probability mil jayegi. To se humne kaha ji okay ye jo mean hai iski probability maximum hai, ठीक है, जो भी ये सेंट्रल पॉइंट है, बाकियों की प्रॉबिलिटी लेस है। ये बेसिकली क्लास मार्क्स को हमने डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ था, तो एवरेज जो है उसके अबाउट होने के चांसेस लोगों के ज्यादा है या ज्यादा लोग उस पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, उसके आसपास है, कम लोग हैं जो कि बहुत हाई मार्क्स वाले हैं या बहुत लो मार्क्स वाले हैं, राइट। तो दिस इज कॉल्ड द प्रॉबिलिटी ऑफ अ रैंडम वेरिएबल एक्स, वो रैंडम नंबर्स थे ना, तो रैंडम इवेंट था एक, सो दैट इज इनफैक्ट दिस इज गिविंग अस द प्रॉबिलिटी, दिस इज गिविंग अस द नंबर ऑफ वैल्यूज और रेंज वैल्यूज जिसपे हम उसको डाटा को निकाल रहे हैं। जब ये डाटा पॉइंट जो है वो कंटिन्यूस होते हैं वी कॉल इट PDF, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन। वंस द डाटा पॉइंट्स बिकम्स द डिस्क्रीट देन वी कॉल द सेम थिंग PDF इज कॉल्ड PMF, प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन, राइट। प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन जो है वो उस पर्टिकुलर वैल्यू के ऊपर जो प्रोबेबिलिटी की वैल्यू है वो आपको बता रही है कि जी वन के ऊपर, लाइक हमने कहा जी के जो अभी थोड़ी देर पहले हमने एक इवेंट देखा था कि एक्स वाज इक्वल्स टू जीरो, द प्रोबेबिलिटी वैल्यू वाज 1/3, देन द प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स इक्वल्स टू वन, द प्रोबेबिलिटी वाज 3/8, सॉरी 1/8 था, ये 3/8 था, देन प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स इक्वल्स टू टू वॉज अगेन 3/8, देन प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स इक्वल्स टू थ्री वॉज 1/8। अब अगर मैं इसको प्लॉट कर दूं तो देखिए क्या होगा, जो मेरा रैंडम नंबर है वो क्या है, वो जीरो है, वो वन है, वो टू है, वो थ्री है, ये मेरा नंबर रेंज हो गई। यहाँ पे जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है 1/3, इधर जो सॉरी 1/8, इधर जो आ रही है वो 3/8 आ रही है, इधर जो है वो अगेन 3/8 आ रही है, इधर जो आ रही है दोबारा 1/3 आ रही है। तो ये जो अब एक डिस्ट्रीब्यूशन प्लॉट हो रही है, ये भी अगर डिस्ट्रीब्यूट कर रहे ना आप, दिस इज कॉल्ड PMF, दिस इज कॉल्ड प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन। सारी प्रॉपर्टी को जमा करेंगे तो आंसर वन आएगा, हर प्रॉपर्टी जो है वो जीरो से बड़ी है और वन से नीचे है, छोटी है। सो PMF इज फॉर द डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल्स, PDF इज फॉर द कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल्स। ये भी तो ड्रॉ हुआ है, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन जो प्लॉट हुई थी वो क्या था, डेटा पॉइंट्स थे, उनकी फ्रीक्वेंसीज प्लॉट हुई, उनको जब एन से डिवाइड, टोटल नंबर से डिवाइड कर देते तो वो फ्रीक्वेंसी की जगह बन जाती है प्रोबेबिलिटी, कि उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है। तो वो प्रोबेबिलिटी का प्लॉट हो गया, PDF प्लॉट हो गया, जब वो नंबर कंटिन्यूस थे। अब नंबर अगर डिस्क्रीट है तो उसको हम PMF का नाम देते, ये वही सेम कॉन्सेप्ट इधर आपका एक्सटेंड हो रहा है, राइट। सो नाउ दिस इज द मीन वैल्यू, भी थोड़ी देर पहले हम देखा कि जी मीन वैल्यू जो निकलती है वो समेशन XPX से मिलती है, अगर आपकी रैंडम वेरिएबल जो है वो डिस्क्रीट है, उनकी प्रोबेबिलिटी डिस्क्रीट होगी। कंटिन्यूअस है तो यही बन जाएगा x टाइम्स p ऑफ x ऑफ x dx, फिर आप उसको इंटीग्रेट करेंगे फ्रॉम माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी, यही चीज है। ये कंटिन्यूअस वेरिएबल्स के लिए है, ये डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल्स के लिए, ठीक हो गया। स्टैंडर्ड डेविएशन देखिए, वही सेम चीज है थोड़ी देर पहले हमने देखी, जिसको हमने कहा था एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ x माइनस x बार स्क्वायर या सिग्मा स्क्वायर, इसको अगर खत्म कर दें तो ये स्क्वायर हो जाएगा ना, तो ये अंदर जो चीज बचेगी वो वही चीज है, थोड़ी देर पहले हमने इसको कहा था इंटीग्रल ऑफ x माइनस x बार स्क्वायर इनटू प्रोबेबिलिटी ऑफ x dx। जब वो वैल्यू आपकी डिस्क्रीट होती है तो इंटीग्रल का साइन जो है वो इंटीग्रेशन से, इंटीग्रेशन का साइन जो है वो समेशन से
चेंज हो जाता है, और वेरियंस का जो अंडर रूट होता है वो स्टैंडर्ड डेविएशन कहलाता है, तो इसलिए इसको सिग्मा कहा हुआ है। और ये भी वही उसी की एक्सप्लेनेशन है, थोड़ी देर पहले करके आई, ये चीज इज इक्वल टू एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स स्क्वायर एंड दिस व्यू इज इक्वल टू एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स होल स्क्वायर। तो ये वही सेम चीज लिखी हुई। तो हमारे पास ये एक्स रैंडम वेरिएबल की वैल्यूज है, अगर ये उसकी प्रोबेबिलिटी है तो वी कैन ऑलवेज गो एंड कंप्यूट दी एवरेज वैल्यू। और यहाँ पे एक और टर्म यूज हुई है क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन, कि हमारे पास जीरो पर ये थी, जीरो वन की मिलाकर जो है वो ये दोनों ऐड हो जाएंगे तो 0.028 हो जाएगी, जीरो वन और टू की मिला के 0.271 तीनों जमा हो जाएंगे, और थ्री में तीनों जमा हो जाएंगे। लाइक अभी तो थोड़ी देर पहले हमने प्लॉट किया था जो डिस्क्रीट के लिए क्या था, जीरो वन टू और थ्री के लिए, दिस वॉज 1/8, दिस वॉज 3/8, दिस वॉज 3/8, दिस वॉज 1/8। सो अगर मैं कहूँ जी कि क्या प्रॉबिलिटी है कि नंबर के इवेंट जो है वो जीरो और वन आएंगे, जीरो और वन दोनों को जमा करेंगे ना, तो हमारे पास क्या है प्रॉबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी, विच इज प्रॉबिलिटी ऑफ ए प्लस प्रॉबिलिटी ऑफ बी एज पर थर्ड एक्सियम। सो दैट वुड बी 1/8 प्लस 3/8। सो प्रॉबिलिटी ऑफ एक्स बींग लेस देन इक्वल टू वन इज 4/8। जब मैं इसको और बढ़ाऊंगा प्रॉबिलिटी ऑफ एक्स लेस देन इक्वल टू 2, तो अब इसमें जो है 1/8 प्लस 3/8 प्लस 3/8 वो भी ऐड हो जाएगा, तो इट वुड बी नाउ 7/8। क्या प्रॉबिलिटी है कि जब आप कॉइन को तीन दफा टॉस करें तो एक हेड आए, कोई हेड ना आए, या दो हेड आए, तो ये बढ़ गई ना प्रॉबिलिटी। और आप कहेंगे जी सबको ऐड कर लें कि एक हेड भी आ सकता है, कोई भी नहीं आ सकता, दो भी आ सकते हैं, तीन भी आ सकते हैं, तो ये 100% प्रॉबिलिटी है, इनमें से तो कोई ना कोई आएगा, या सिक्का खड़ा तो हो नहीं सकता, ठीक है ना। तो इनफैक्ट इन सब को सब अप करेंगे तो ये दिस इज कॉल्ड क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन, इसको हम CDF का नाम देते हैं। देखिए जब भी आप PDF को इंटीग्रेट करते हैं यू गेट दी CDF, या आप इंटीग्रेट कर रहे हैं, सम अप कर रहे हैं, और इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन जो है एक दूसरे के ऑपोजिट है। इसका मतलब है कि CDF को जब आप डिफरेंशिएट करेंगे तो आपके पास PDF आनी चाहिए। तो दैट इज वेरी सिंपल अंडरस्टैंडिंग ऑफ टू थिंग्स। सो यहाँ प्लॉट करेंगे वही प्लॉट हुआ है, PDF प्लॉट हुई भी है, और ये स्टेप वाइज CDF प्लॉट हुई है। तो CDF की मैक्सिमम वैल्यू जो है वो 1 तक होती है, 1 से ऊपर नहीं जाता। तो यहाँ पे मीन निकला हुआ है इसी डाटा का, XPX से, फिर वेरियंस निकली हुई है, स्टैंडर्ड डेविएशन निकली हुई है। तो किसी भी डाटा पॉइंट्स के लिए ये सारी वैल्यूज निकल सकती हैं, और वो रियल लाइफ इवेंट हो सकता है, कम्युनिकेशन सिस्टम मॉडल हो सकता है, पावर सिस्टम मॉडल हो सकता है आपका, कोई सॉफ्टवेयर सिस्टम मॉडल हो सकता है, ठीक है, कोई रेन मॉडल हो सकता है, कोई आपका ट्रैफिक मॉडल हो सकता है, ठीक है, एनीथिंग विच इज रैंडम इज गोइंग टू गिव यू दिस टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन विच इज यूजफुल। नाउ दिस इज यूजफुल, अगर आपको पता चल जाए कि जी मेरी नॉइज सिस्टम में एवरेज 2.7 वोल्ट आ रही है, तो आपने अपने जो डिजाइन करने हैं एम्पलीफायर्स वो ऐसे डिजाइन करने हैं कि 2.7 से आपका जो एम्पलीट्यूड लेवल है वो ज्यादा हो। 3 वोल्ट का आपने अगर डिजाइन कर लिया तो यू विल ऑलवेज ओवरकम द नॉइज एंड इट वुड बी अ सक्सेसफुल कम्युनिकेशन। अगर इससे लो लेवल का एम्पलीफायर होगा या कम्युनिकेशन हो रही होगी तो वो नॉइज में छुप जाएगी, वो नहीं मिलेगी या वो आइडेंटिफाई नहीं हो सकेगी। सो दीज आर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन विच आर यूजफुल। ये वही अभी अब ये दोबारा एक दफा मैंने रिपीट कर दिया, ये PDF इनफैक्ट इज द कंटीन्यूअस रैंडम वेरिएबल। देखिए FX/DX समेशन 1 है, ए और बी के दरमियान आप इंटीग्रेट कर सकते हैं दो वैल्यूज को, ठीक है, और ये हमेशा इनकी वैल्यू जीरो से बड़ी होती है, और इसको हम आगे लेके चले तो ये चले एक्सपेरिमेंट, इसके आगे मैंने एक छोटा सा इसका एक दोबारा से किया हुआ है, इसको हम नेक्स्ट क्लास में शायद देख लेंगे कि हाउ टू मॉडल द नॉइज। ये मैंने एक नॉइज सिस्टम को मॉडल किया हुआ है, जस्ट डू इट। ओके, सो टिल दिस पॉइंट वी एंड, अगर आपका कोई क्वेश्चन है यहाँ तक तो यू कैन आस्क मी दैट क्वेश्चन सो दैट वी आई जस्ट स्टॉप इट हियर।